A very good morning to all. I, Dr. Vinita Tuli, welcome you all to the webinar on low mood and anxiety, organized under the aegis of the Internal Quality Assurance Cell of Atmaram Snatan Dharm College, University of Delhi. It gives me immense pleasure to welcome Dr. Arvind Gupta, consultant psychiatrist, National Health Service, Leicester, England. We are really honored to have you with us. I'm glad that you took out time for us to speak on such a relevant and pertinent topic, as the second wave of COVID pandemic has gripped our country mercilessly and has created havoc. Every one of us is facing mental trauma and psychological unrest because of it. I also welcome the principal of our college, Professor Gyantosh Kumar Jha, a guiding force, and his support and encouragement has enabled us to organize around 100 webinars during this pandemic. Now I invite our principal to say a few words of encouragement to all of us. Thank you, Dr. Vinita. Honorable Dr. Arvind Gupta ji, consultant physician, National Health Service, Leicester, England, and today's speaker for this webinar, Dr. Vinita Tuli, convener, webinar committee, other members, colleagues, and dear students. On behalf of college, first of all, I would like to welcome Dr. Arvind Gupta, who has given his valuable time for this webinar on a very important topic, low mood and anxiety. As he was saying earlier in our informal talk, that our universe and our country is facing a very tough time in this pandemic era. And we are facing lots of problem, mental problem, anxiety, low mood, alienation, loneliness. We are losing our loved ones, our near dear ones, our relatives, our friends. So it's a very, very hard situation for all of us. तो इससे निकलने के लिए हम लोगों ने जो ये प्रयास शुरू किया है कि इसके दरमियान इस तरह के सेशन कराए जाए. We have started these kind of sessions with Dr. Park Chaudhary. His lecture was first lecture, and today's we are going to Dr. Gupta is going to deliver fourth lecture of this series, and we will continue in May and June and so on. So मुझे लगता है कि इससे हम लोगों को काफी राहत मिलेगी. और जैसे कि डॉक्टर अरविंद गुप्ता अभी बात कर रहे थे, और मैं जानता हूँ कि उनके पास जो उनका अपना एक्सपीरियंस है और इस तरह के सिचुएशन से कैसे बाहर निकला जाए, जो जिस सिचुएशन में जिस स्थिति से हम लोग गुजर रहे हैं, एक मानसिक दबाव है, एक प्रेशर है, एक टेंशन है, बहुत ही नेगेटिव एटमोसफेयर है, नकारात्मक माहौल है. सुबह की शुरुआत होती है जब कभी फोन की घंटी बजती है तो लगता है पता नहीं अब क्या सूचना आने वाली है. कभी सोशल मीडिया के पेज पे आप जाएं तो आपको डर लगता है कि पता नहीं अब किसके बारे में यहाँ लिखा होगा. तो एक एक जो ये भय है, एक एक निराशा है, एक ये डर है, तो इससे निकलने के लिए हम लोग इस महामारी के दरमियान में, और बीमारी भी इस तरह की है कि इसमें एक दूसरे के नज़दीक जा कर के बहुत कुछ करने की गुंजाइश भी नहीं, तो दूर रह कर के ही एक दूसरे के दुख को बांट सकते हैं, उसको कम करने की कोशिश कर सकते हैं, उसको साझा कर सकते हैं. और हमारी संस्कृति, भारत की संस्कृति एक साझी संस्कृति है. हमने हमेशा पूरे विश्व को दिया है, हमने अपने आप को बांटा है. तो इस बांटने के क्रम में मैं समझता हूँ कि आपके विचार, डॉक्टर अरविंद गुप्ता जी के जो विचार होंगे वो बहुत बहुमूल्य होंगे, और उनके जो अनुभव जो वो हमसे साझा करेंगे शायद हमारी तकलीफों को थोड़ा सा कम कर देंगे. तो मैं पुनः डॉक्टर गुप्ता का और आप सबका इस प्रोग्राम में स्वागत करता हूँ. थैंक यू सो मच. ओवर टू विनीता. थैंक यू. थैंक यू सर.
Dr. Arvind Gupta is a consultant psychiatrist currently working with the National Health Service, Leicester in England. He has 26 years of experience of treating and caring for people with emotional distress and psychiatric illnesses. He graduated from the Pandit Bhagwat Dayal Sharma PGIMS Rohtak and qualified as a psychiatrist from the prestigious National Institute of Mental Health and Neurosciences. He completed senior residency from the Institute of Human Behavior and Allied Services, Delhi. Dr. Gupta has worked in various health services, including private sector, Max Super Speciality Hospital, Shalimar Bagh, Fortis Hospital, Vasant Kunj, and NHS Scotland and England. Dr. Gupta has a special interest in primary prevention of mental health treatment and recovery. I welcome you again, sir, and invite you to speak on the topic low mood and anxiety. Over to you, sir. Sir, aap unmute kar lo apne aap ko. Yeah, thank you. Thank you for reminding. Yeah, so thank you very much, Dr. Vinita, for inviting me to talk on this very important topic that is so vital in keeping us healthy at an individual level and at a societal level. And I must say my special thanks to Dr. Jha, principal of the college, who has taken a personal initiative in making sure of his contribution towards the health of our society, our country, the world, and I would say the universe in itself. So thank you very much for inviting me to talk about this topic. Now, we are all going through a very, very bad phase in our lives. This is probably the worst our generation has seen. Everywhere there is, as Dr. Jha was mentioning, there is so much of despair, helplessness, losing loved ones without, and feeling very helpless, not being able to do anything about it apart from accepting the situation. Now, this leaves us with a lot of anxiety, low mood, not knowing what to do, and can trigger a lot of reactions in our mind and in our body that affects our day-to-day functioning. And we, as fortunate ones who have not contracted the disease, we have to make sure that we are healthy physically and emotionally so that we can look after ourselves and also the near and dear ones and promote positive physical and mental health. Now, this is a topic of like anxiety and low mood is common even when there is no calamity of this magnitude. So I thought that I will talk on this topic, which is particularly relevant now in the current context. Now, what is anxiety? Anxiety is a state of apprehension that something might go wrong, something unwanted, undesirable may happen, and we may not be able to cope with that. And it leads on to this thinking processes and also manifests as physical symptoms in our body, like, you know, headaches, feeling jittery, feeling numb, shakiness, sweating, incontinence, wanting to rush to the toilet, unsteady, and also feeling numb at times when we say that the brain went into a block, not being able to think anything, getting muddled, not being able to comprehend exactly what is going on around us, taking longer time to process information. Now, this can affect our ability to function at a biological level in terms of our sleep and appetite, our energy levels, and also our social commitments, social interactions, and also our occupational functioning in terms of doing household work or office work. So when it becomes severe to the extent that it starts affecting our
biological functioning, it is more to do with hopelessness, that nothing is going to get better. There is negativity about one's own self, there's negativity about others, and there's negativity about the world and future. It also has features of feeling helpless, worthless, and hopeless. So it affects our concentration, it affects our motivation, we may have crying spells, we may not enjoy anything that we used to enjoy, everything is like a burden, like a chore. There is no ability to think rationally. And person generally withdraws, and in severe cases, feelings, a lot of feelings of guilt, I'm not good enough, I have not done anything right in my life. And in severe cases, thoughts of not wanting to be alive and not wanting to be here, and finally wanting to end your life. So this is the background of depression and anxiety. What I will try to focus on is use less technical terms, speak in more of a language and thoughts so that all of us can benefit out of it. So it is not an academic exercise that we are doing. What we are here for is to basically learn the practical ways, understand ourselves more practically, and help ourselves and our near and dear ones to how to deal, how to recognize first what is low mood, what is anxiety, what is fear, and then to exactly how do we manage that. Because many a times we are not even aware that we are suffering from anxiety and low mood. But we do wonder many a times that how come I'm not as active? How come I'm not as functional? How come I'm not as sharp as I used to be? But many a times we try to put it on our on external factors. And carry on in ourselves. So what is stress? Stress is basically, or when it becomes a problem, is when there is a stressful event and there is an inability to cope with stressful event. So there's nothing defined. It is different for every individual because same stress can cause different reactions in different people because a lot is dependent on the coping skills of an individual to deal with the same stress. So the effort has to be made towards if we can reduce the stress. Sometimes stress can be avoided, stress can be mitigated, but at times we can't do anything about the stressful event. So in that case, we have to build our own resilience, build our own coping skills to deal with the inevitable. So it is not the same as being helpless. Helpless means, so acceptance and helpless, they sound similar, but they're not the same. So this is something we have to understand. What I'll try to do is I'll try to be very minimal in terms of an introduction. I would rather like to focus more on the questions and respond in detail to those questions. Primarily because, as I said, we need to have a broad of what is anxiety, what is depression, recognizing it, and also learning simple techniques. Now, not everything is applicable to everyone. Everyone thinks differently. Everyone has a different way, a different lifestyle. So I will try to be as broad as possible so that all the major issues are covered. And then you can pick and choose what is more suitable in your circumstances based on your own personality, based on your own family environment, and based on your work environment and the social environment that you are living in. So there are a lot of ways to do it, and there's no single way that is applicable to everyone. So we have to just be picky about what works for us. So if something has not worked, we have to think differently. There's a common saying, if you always do what you always did, you will always get what you always got. So this is a time to think that what can we do differently? Why does it happen to me all the time? Why I am the person that always on the wrong side
of the game. So we have to realize this. If we do what we always did, we will always get what we always got. So this is a time to think differently, to change circumstances. हम लोग क्या करते हैं? मैंने ये टाइम से हमारी तो किस्मत ही खराब है. हमारे जीवन में तो सुखी नहीं है. हमें तो हमेशा ही ऐसा हुआ है. हमें क्या हो गया है? ये तो हमें ये बात ध्यान रखनी चाहिए. ताली कभी एक हाथ से नहीं बचती है. ये हमें ध्यान रखना चाहिए. So it is always nature versus nurture. So हम और हमारा immediate वातावरण, we and our environment, immediate environment, how do we gel with each other well, is the responsibility of both, the environment and yourself. So we cannot not always say that, oh, he's like this, my husband is like this, my wife is like this, my children are like this, my work colleagues are like this, my neighbors are like this, they don't allow me to settle down. So, but this is not, yes, they are right, you're right, but you are half right. So then you have to make sure that what should I do to normalize things? What should be my way of doing things? We can to some extent only control the environment, but we can completely control ourselves if we work on ourselves. So easier said than done. Easier said than done, no doubt about it. But this is a wake up call for all of us. This particular crisis that has affected or taken the world by storm should be, and we are losing all year and year ones. There's a lot of helplessness, hopelessness, despondency, but we have also to take into account that maybe this is a nature's way of telling us, alerting us. So there's always a silver lining in the cloud. We have to always think that there is nature in itself. Can be hard at times, but it is the nature itself that gives us happiness as well. So with that background, I would say that there are four domains. There are four domains in which we struggle in life. The four domains are emotional distress. Emotional distress is about feeling upset about anything happening around us. So we have emotional distress. Second is emotional dysregulation. Emotional dysregulation is getting angry, getting tearful, very tearful, self-harm, internally getting racing thoughts, unable to think at all, withdrawing. So all these behaviors that come up, or avoidance, so these come in emotional dysregulation. So we have to learn the skills that will help us to reduce the emotional dysregulation of control. And that is mindfulness. Mindfulness is all about being mindful of what is happening inside me in terms of my reactions, bodily reactions. When I'm upset, do I frown? Does my body becomes tight? Do I shiver? Do I sweat a lot? My heart rate beats faster than normal. Am I being jittery? Am I being muddled in my thinking? Am I being clouded in my thinking? Am I not being fully alert of what is happening around me? So to be aware of what is happening inside you is being mindful, mindfulness. What I say, how I react is having an impact on others. That is also very important. As we say, we all are social human beings. There is no existence if there is only one person on this planet. It has no meaning. So that's why, I mean, we say it, a man is a social animal, but this is not completely accurate, as we are having a better understanding. All the beings on this planet are social in their own ways. So we have to be not only be mindful of our own reactions when we face adversity, as I just mentioned, what is happening inside me. By when things go wrong, or when somebody says something, or when something is not to our liking. But same thing can happen to others because of your own reactions to other people. So you have to be mindful of that as well. What is it that may be affecting other people, though that person may not be showing it to you, or it may not be frankly visible, the reaction on other people with your behaviors. So that is also
needed to lead a happy and peaceful life. So we have to be mindful of what is exactly happening within us and be empathetic and understand that the same things could be happening to people around us because of us. So we all have a tendency to say, in families, it usually happens, wife, husband, I mean, this is my favorite topic, relationships. Wife will say, it's because of you, everything is happening. The husband will say, it is because of you, that is, everything is happening. So this is a very common finding that we find, or in relatives and friends who talk about that. So we have to be mindful that we affect all each other. And first, this, like say, we say no charity begins at home. So improvement begins from self. So the journey has to be internal to start with, if you want results. And the final thing that is interpersonal effectiveness. I've touched upon it briefly before in mindfulness, that we want to make sure that we have no existence if we don't have anybody around us. It has no meaning. It has no meaning, to be very honest. We have to make sure that our interpersonal skills are good. It is always easy to talk to people who are nice, but it is very difficult to talk to people who are not so nice in our perception. Not, it may not be real, but in our perception. So we have to learn and develop the skills so that we can be nice to people who are not so nice. So nice people, everybody will love. So that is that. Jesus Christ, Lord Krishna, Lord Rama, everyone will love them. So, but we have to make sure that we love each other as well and ignore a few differences that may not be very relevant, and find out ways how to deal with the situation better rather than going into a state of developing an antipathy or dislike for someone, because that will be reflected in our behaviors towards them. So the four domains, as I said, we have to work on is emotional distress, emotional dysregulation, mindfulness, and interpersonal effectiveness. So if we work on these four domains, most of our life problems can be sorted out. This is in terms of cognitive behavior therapy, psychological part of how to remain happy. The other thing that I personally have started believing very strongly, and only recently, last few years, I've realized that it's not just biopsychosocial model of health. So like our body remains fine, our attitudes and thinking processes remain good, and we are at an occupational level. But there's a fourth dimension that I felt is very important in remaining healthy, is the spiritual health. So I firmly believe in this model of biopsychosocial spiritual model. Now, the spiritual model comes in when everything fails. So ultimately, we follow what science has told us, science or scientific observations that have told us. So eat healthy, sleep early, wake up early, early morning rays of sun are good. Eat food that is light, do the regular exercises. These are all scientific observations that we have to incorporate in our life. So with more advancements, we realized social being social is very important. Living in a community is very important. We realized that work is very important. It is not just about money that we work for. We work for a value system, and we get in return what is needed to sustain a life. So, and then sometimes there are situations when none of these, everything is fine, but still, you can't do anything about it. For example, the current pandemic. The current pandemic is basically all about, we have no control over it. Or somebody suffering from cancer, or somebody suffering from stroke, or any other fatal illness, for example. Even if you have access to the best hospitals, best doctors, there's no dearth of money, you have all the resources, but there is, the body is finite. We have to recognize that. And it can be totally out of control. And this is where the spiritual angle comes in, that helps us to accept whilst being fully alert of what is happening around us. So if awareness is very important, being aware of what is happening around us, that awareness can be, we all know that
all have to die at some point. What we feel about when our parents passed away, except in being very aware. Helps us to lead a better lifestyle that is more fulfilled. That says can come only with spirituality. The spirituality is a realm that takes us beyond the world. So this is not to have to follow what is there, because science is also a gift of God, basically, in the sense that create something, do research to reduce the distress, pain of humanity. That's why all the scientific disciplines developed over centuries basically reduce the pain and suffering of humanity. So medical science, be it engineering science, I call it everything as knowledge and awareness. History teaches us what to learn from the past, what to not how to repeat those mistakes. So every subject, every knowledge, awareness, as I said, education and awareness is the key. Now, education does not mean literary education, literary qualifications. Education means being aware of who you are and what is expected of us in this life. So with this background, I would rather like to take some questions, and I want to check with Dr. Vinita. Is it okay to continue in English, or shall I use a mixture of Hindi and English? Sir, it would be good if it's bilingual, Hindi, English. Right. ठीक है. Thank you. तो जैसे मैंने अभी बता रहा था कि I'll just make a nutshell summary of what I've मैं अब तक जो मैंने बताया है मैं उसको आपको एक छोटा सा संक्षिप्त में बता देता हूँ हिंदी में. So that जो हमारे बहुत सारे जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं जो इस सभा में सम्मिलित हुए हैं इस विषय को जानने के लिए कि हमारा मन उदास रहता है, हम चिंता करते हैं, और पर्टिकुलरली इस महामारी के वक्त जब कि हम देखते हैं कि हर दूसरा परिवार में कोई ना कोई सदस्य अपने पार्थिव शरीर को छोड़ के जा रहा है, और ये एक जो संक्रमण है ये पूरे भारत में नहीं पूरे विश्व में, और मेरे को लगता है पूरे ब्रह्मांड को अफेक्ट कर रहा है, बिकॉज क्योंकि हम जैसे अब मुझे संपूर्ण विश्वास है कि आप सबको जो मैं बोल रहा हूँ सबको पता है ये बात. तो और मुझे तो मैं तो बहुत ही इसमें अभी नया हूँ, क्योंकि मैंने तो अभी इसमें कदम रखा है जानने के लिए, क्योंकि मैं पूरा साइंटिफिक बायोलॉजिकली उसमें रहा हूँ. बट लोगों की कई बार मैंने हेल्पलेस फील किया, कई बार मैंने फील किया कि मैं कुछ नहीं कर सकता, इसको मैं अवॉइड कर सकता था, सुसाइड को अवॉइड कर सकता था, नहीं कर सकता था. कई बार मेरे मन में ये प्रश्न उठे हैं, और मैंने कई बार रियलाइज करा है कि कुछ चीजें हमारे बस में होती नहीं है. हम पढ़ लिख जाते हैं, हमारा ज्ञान बढ़ जाता है, हम अपने आप को अपने हमारा आत्मविश्वास बढ़ जाता है कि हम काफी चीजें ट्रीट कर सकते हैं, हम काफी चीजें सुधार सकते हैं, जो कि हमें करनी भी चाहिए, वो जरूरी है, उसके बिना कुछ नहीं होगा. लेकिन हमें ये एक वक्त आता है जब हमें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, अपना लेना चाहिए कि ये प्रकृति का नियम है, ये प्रकृति की सच्चाई है, जो होता है जो हो रहा है. तो उस सच्चाई को एक्सेप्ट करके फुली अवेयर होके, फुली आप अवेयरनेस का हिंदी में कैसे बोलेंगे झा सर? अवेयरनेस को हिंदी में कैसे? जानकारी. हाँ, जानकारी. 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 तो पूरा जागरूक होना. जानकारी. थैंक यू. जागरूकता. हाँ, जागरूकता. थैंक यू. तो जागरूकता के साथ अगर हम करेंगे तो हमारे लिए चीजों को अपनाना, एक्सेप्ट करना आसान हो जाता है, और हम अपना जो संतुलन है, मानसिक शारीरिक जो संतुलन है, उसको बना के रख सकते हैं. तो इसमें मैंने जो हम लोगों ने जो रिसर्च किया है, हमारे जो अच्छे कोलीग्स हैं, पर्टिकुलरली इंग्लैंड में एक हमारी दो नर्सेज हैं जो कि बहुत एक्टिवली इसमें काम कर रही हैं, उन्होंने ये फॉर्मुलेशन बनाया था कि चार ऐसे एरियाज होते हैं हमारी लाइफ के जिसमें कि बहुत जिनको कि हम एड्रेस कर लें, जिनको कि हम ध्यान से समझ लें और उन पर काम कर लें तो हमारी जिंदगी आसान हो सकती है. वो है नंबर वन, इमोशनल डिस्ट्रेस, यानी कि बहुत चिंता करना, बहुत परेशान होना. दूसरा है इमोशनल डिसरेगुलेशन, यानी कि जल्दी कोई चीज घटी है तो गुस्सा कर लेना, बिना सोचे समझे कुछ कार्य कर लेना,
लड़ाई झगड़ा करके स्कूल में कॉलेज में बच्चों के साथ परिवार के साथ पड़ोसी के साथ कुछ ऐसा कर लेना या फिर सेल्फ हार्म कर लेना, आत्महत्या के विचार आ जाना, इधर उधर भागना, परेशान होना या फिर बिल्कुल नंब गुमसुम हो जाना, तो ये तीसरा डोमेन होता है कि माइंडफुलनेस, यानी कि हमें पूरी जागरूकता है कि जब हम परेशान होते हैं तो हमारा चेहरा लाल हो जाता है, कान लाल हो जाते हैं, हमारे पल्स रेट बढ़ जाता है, हार्ट बीट बढ़ जाती है, हमारा शरीर कांपने लगता है, बहुत ज्यादा पसीना आने लगता है, माथे पे पसीना टपकना शुरू हो जाता है, टॉयलेट जाने का एकदम असर पड़ता है और मन करता है कि चले जाएं। तो तीसरा होता है, चौथा होता है, तो हमें अवेयर होना चाहिए कि हमारे अंदर क्या लक्षण आ रहे हैं जब हम परेशान हो रहे हैं, क्योंकि कई बार हम परेशानी को एक्सेप्ट नहीं करते कि हम परेशान हो रहे हैं, क्योंकि हम फाइटर हैं बाय नेचर, जो सारे के सारे मानवता में जितने भी हम लोग सोल्जर्स हैं, हम फाइट करते हैं, तो हम कभी एक्सेप्ट नहीं करते कि हमारे साथ हो क्या रहा है, तो उसको रिकॉग्नाइज करना, उसको पहचानना बहुत जरूरी है, इन लक्षणों को पहचानना बहुत जरूरी है। दूसरा, ये जनरली हम लोग परेशान होते हैं जब कोई विपरीत स्थिति होती है, किसी ने कुछ कह दिया, कोई घर में बीमार हो गया, नौकरी चली गई है लाइफ में, तो हमारे अंदर चिंता के लक्षण आने शुरू हो जाते हैं। चिंता के लक्षण नॉर्मल होता है, चिंता आना नॉर्मल होता है, चिंता नहीं होगी तो हम कुछ करेंगे भी नहीं, लेकिन अगर चिंता इतनी ज्यादा हो जाए कि हमारा को नींद ठीक से ना आए, हम खाना ना खाएं, अपना ख्याल ना रखें, नहाए धोए नहीं, लोगों से मिलना जुलना ठीक से ना करें, काम पे जाना बंद कर दें, तो ये एक बीमारी का रूप ले लेती है जिसका कि प्रॉपर ट्रीटमेंट होना, इलाज होना चाहिए। तो हमें ये भी केयरफुल रहना चाहिए कि जब हमारे ऊपर दूसरों की बातों का असर पड़ सकता है तो हमारी बातों का भी दूसरों पर असर पड़ सकता है, तो हमें इस चीज के लिए जागरूक रहना है कि हम अपना ध्यान रखें और ये भी इस चीज के लिए भी जागरूक रहे कि हमारा व्यवहार, हमारी बातचीत का असर दूसरों पर क्या पड़ रहा है, दूसरा जो रिएक्ट कर रहा है, दूसरा हो सकता है कहीं मैंने कुछ ऐसा तो नहीं बोल दिया जिसकी वजह से दूसरा रिएक्ट कर रहा है, तो आत्मचिंतन बहुत जरूरी होता है इस चीज के लिए। और जो चौथा एरिया होता है वो होता है इंटरपर्सनल इफेक्टिवनेस, यानी कि हम लोग सब लोग अकेले, हमारा कोई अस्तित्व नहीं है, हम लोग जब पूरे समाज के साथ जुड़ते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं, तब हमारी वैल्यू बनती है, तब हमारी एग्जिस्टेंस बनती है। तो अगर मैं डॉक्टर हूं तो मेरा कोई अस्तित्व नहीं है अगर मरीज नहीं है, तो अगर कोई टीचर है तो टीचर का कोई अस्तित्व नहीं है अगर स्टूडेंट नहीं है, तो पिताजी का कोई अस्तित्व नहीं है उसके अगर बच्चा ही नहीं है, तो पति का कोई अस्तित्व नहीं है अगर पत्नी नहीं है, तो फॉर एग्जाम्पल, तो हम लोगों का जो अस्तित्व है वो एक दूसरे के साथ मिलजुल कर है। हम कभी कभी बहुत सेल्फिश हो जाते हैं, अपना अपना सोचते हैं कि हमारा बस भला हो जाए, दूसरे देख लेंगे, मेरे को तो चिंता रहती है, तुम तो जानते हो मुझे चिंता रहती है, तो ये एक्सक्यूज होता है कई बार यूज करना कि मुझे चिंता रहती है। ठीक है, चिंता रहती है, तो चिंता पे वर्क करना बड़ा जरूरी होता है। तो ये चार डोमेन्स मैंने बताए, इमोशनल डिस्ट्रेस यानी कि ज्यादा परेशान रहना, चिंता करना, दूसरा डोमेन होता है कि रिएक्शन देना, रिएक्शन गलत रिएक्शन देना, जैसे कि गुस्सा कर जाना, अपने आप में सिमट जाना, सेल्फ हार्म करना, सुसाइडल थॉट्स आना, कभी कभी बिल्कुल एकदम पता नहीं चल रहा आसपास क्या हो रहा है, सोच नहीं पाना ठीक से, जो कुछ घटना घटी हम कहते हैं कि कुछ मेरा दिमाग बंद हो गया, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो अभी मुझे थोड़ा वक्त दो रिकवर करने के लिए, तो उन चीजों पर वर्क करना। तीसरा डोमेन होता है कि बींग फुली अवेयर, यानी कि पूरी जागरूकता होना कि हमारे लक्षण हमारे शरीर में आते क्या है जब हम स्ट्रेस होते हैं, और स्ट्रेस में जनरली जब हम आते हैं तब हमारे पास कोई ऐसी घटना घटती है छोटी या बड़ी जिससे कि हमारा नॉर्मल रूटीन डिस्टर्ब होता है, जो हम चाहते हैं उससे अलग विपरीत होता है या वैसा नहीं होता है, तो इसका असर दूसरों पर क्या पड़ रहा है, हमारे हम भी ऐसा कुछ करते होंगे जिससे कि दूसरों पर भी असर पड़ता होगा, क्योंकि बाय नेचर हम सबको ये भगवान भेजता है बना के कि तुम दुनिया के सबसे बढ़िया इंसान हो, भगवान हम सबको ही भेजता है, तो हम सब सोचते हैं हम सब बढ़िया है, पर इस प्रोसेस में हम ये भूल जाते हैं कि हम सब बढ़िया है अपने अपने अकेले लेवल पे, बट वी हैव टू मेक, हमें ये भी ध्यान देना पड़ेगा कि हमें एक दूसरा ख्याल भी रखना है, तो हमें माइंडफुल होना है, जागरूक रहना है। चौथा है कि ज्यादातर सारी समस्याएं दुनिया में इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स की वजह से होती हैं, कि इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में जैसे कोरोना में भी हमारी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप क्या है कि हमारा कोई नियर एंड डियर चला गया फॉर एग्जाम्पल, तो जिससे हम बहुत प्यार करते थे, हमें बहुत कुछ करना था उसके लिए, उसने हमारे लिए इतना किया, वो हमें छोड़ के चला गया, जब हमारा वक्त आया उसके कुछ करने का वो चला गया, उसने जीवन भर मेहनत करी, अब उसका वक्त आया थोड़ा लाइफ को एंजॉय करने का, वो चला गया, तो और इस तरह के इश्यूज होते हैं, ये मेरा अच्छा दोस्त है, ये मेरा अच्छा दोस्त नहीं है, इससे मुझे बना के रखनी है, इससे मुझे बना के नहीं रखनी है। फॉर एग्जाम्पल वर्क प्लेस की हम बात करें, ये मेरा बॉस है,
ये मेरा अच्छा सीआर देगा तो मेरे को आगे जॉब बढ़ेगी, तो मेरे को श्योर करना है कि मेरा सीआर से रिलेशनशिप अच्छे हो। हम ये नहीं कह सकते कि हम अपने सीआर भी अच्छा मिल जाएगा फॉर एग्जाम्पल। तो इस ये चीजें जो होती है, छोटी छोटी चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, किससे बना के रखनी है, किससे नहीं बना के रखनी, किस तरीके से हमें तरीके सीखने हैं कि छोटी छोटी बातों को इग्नोर करें जिससे कि हमारे जो महत्वपूर्ण लोग हैं हमारी लाइफ में उनके साथ हमारे रिलेशनशिप संबंध खराब ना हो या खटास ना आए उन संबंधों में, वो इंपॉर्टेंट होता है। तो ये चार डोमेन्स पे अगर हम वर्क करेंगे तो हमारी लाइफ की मोस्ट ऑफ द समस्याएं दूर हो जाएगी। लेकिन मेरे अपने अनुभव में, मेरे अपने लाइफ स्टाइल में, और मैं पूरा साइंटिफिक बैकग्राउंड से मेरी एजुकेशन हुई है, तो लगता था कि अब हमें ये भी ट्रीट करना आ गया, हमें ये भी डायग्नोस करना आ गया, हम ये भी कर सकते हैं, वो भी कर सकते हैं। बट धीरे धीरे समय के साथ ये रियलाइजेशन आई कि सारी चीजें हमारे हाथ में होती नहीं है, चाहे हम कितने ही आपके पास पैसा हो, रुतबा हो, रिसोर्सेज हो, हॉस्पिटल एक्सेस हो, सारे आपको ऑक्सीजन भी मिल रही हो, सब कुछ मिल रहा हो, सब कुछ आपके पास मिल रहा है, आपको हर एक चीज मिल रही है, लेकिन एक चीज का हमें ध्यान रखना चाहिए कि अल्टीमेटली सब कुछ होने के बावजूद सब कुछ हमारे हाथ में नहीं है। तो हमें कई बार सिचुएशन को एक्सेप्ट करना पड़ता है कि वी ट्राइड आवर बेस्ट, हमने अपना बेहतर जो हम कर सकते थे हमने किया लेकिन नहीं हो पाया। हमें सोचना चाहिए कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके पास, हमें थैंकफुल होना चाहिए प्रभु ईश्वर को, अपने साथियों को, आसपास की सोसाइटी के लिए थैंकफुल होना चाहिए कि हमारे पास जो है वो है, बिकॉज बाकी लोग भी हैं ऐसे जो हमसे इतने बेहतर नहीं, हमसे बेहतर नहीं है, हमसे कम बेहतर है। तो ये हमें थैंकफुल होना चाहिए राधर के गुरु रेकमेंड करने के बजाय या अभिमान करने के बजाय। तो अब ऐसी परिस्थिति भी आती है जब लगता है कि हम सब कुछ हमें मिल सकता है लेकिन हम नहीं कर सकते हैं उसे, हमें नहीं मिल सकता है। इस समय अपनी मनस्थिति को नॉर्मल रखने के लिए हमें अध्यात्म का सहारा लेना पड़ता है, स्पिरिचुअलिटी। स्पिरिचुअलिटी इज सो इम्पोर्टेंट, अध्यात्म बहुत जरूरी है हम सबके लिए। तो हमें अपने शरीर का ध्यान रखना है, अपने सोसाइटी का ध्यान रखना है, अपने काम का ध्यान रखना है और अपने अध्यात्म का ध्यान रखना है। अध्यात्म आत्मचिंतन है एंड कनेक्शन विद द डिवाइन पावर जो सारे ब्रह्मांड को चला रही है। तो अगर हम चारों ये करें, अपने ऊपर ये करेंगे, तो काफी ज्यादा संभव है कि धीरे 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 हमारी हेल्थ, हमारे परिवारजन की हेल्थ, हमारे कॉलोनी के लोगों की हेल्थ, हमारे स्टेट की हेल्थ, हमारे देश की हेल्थ, पूरे विश्व की हेल्थ, यूनिवर्स की हेल्थ, ब्रह्मांड की हेल्थ इंप्रूव होगी, क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव होगी, हम एक अच्छा कंप्लीट और फुलफिल जीवन बिता सकेंगे। मैं कोशिश करूंगा कि मैं अपना लेक्चर टाइप जो बातें हैं वो थोड़ी कम रखूं और कोशिश करें कि हम लोग थोड़े प्रश्न पूछें, उसके मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि जो कोई एक तरीका नहीं होता जो सब पर फिट होता है, सबका सबको सबके अपना अपना एक अपना एक सोचने का तरीका होता है, अपने अपने हालात होते हैं जिस हालात में वो रहते हैं, सोशल एनवायरनमेंट जो सामाजिक है, पारिवारिक है, पैसे का है, ये सारी चीजें जो हैं सबकी अलग अलग होती है। तो जो जिसको अच्छा लगता है, जो उसके लिए फिट बैठ सकता है, वो उसको अपनाना चाहिए। तो मैं जनरल टॉपिक रखूंगा, भाषा अपनी ऐसी रखना की कोशिश करूंगा कि जो बिल्कुल आम भाषा हो, बिकॉज हम एक एकेडमिक या एजुकेशन सेशन में नहीं है, हम इस समय सब लोग मिलजुल के एक दूसरे का हाथ पकड़ के इस जो गहन समस्या हमारे देश पर और विश्व में आई है, हमारे परिवार में आई है, उससे हम कैसे जूझें, कैसे उसका सामना करें, ये हमारा मकसद है। तो मैं चाहूंगा कि मैंने भी आपसे बात नहीं करी है टेक्निक्स की, क्या क्या टेक्निक्स हम कर सकते हैं इस्तेमाल जिससे कि हम लोग बेटर फील कर सकते हैं, वो धीरे धीरे करते रहेंगे जैसा हमारा डिस्कशन चलेगा। अब इस भूमिका के साथ क्या हम प्रश्न ले सकते हैं, और फिर मैं बहुत स्पेसिफिक हो जाऊंगा अपने जवाब में। हाँ ठीक है सर, प्लीज पोस्ट योर क्वेश्चंस इन द चैट बॉक्स सो दैट वी कैन टेक वन बाय वन। डॉक्टर अरविंद, देयर इज वन क्वेश्चन फ्रॉम प्रीति दीवान। एवरीवन एक्सपीरियंसेस स्ट्रेस एंड वरी इन देयर डे टू डे लाइफ। व्हाट सर इज द डिफरेंस बिटवीन वरी एंड एंजाइटी? आई थिंक देयर इज अ वेरी फाइन लाइन बिटवीन वरी एंड एंजाइटी। कैन यू प्लीज इलैबोरेट अपॉन दिस?
बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है, वरी और एंजाइटी में फर्क क्या होता है. वरी इज अबाउट रियल थिंग्स, वरी इज अबाउट बच्चे को स्कूल छोड़कर आना है, वरी इज अबाउट सिर्फ 5,000 रुपए महीने के बचे हैं और इसमें भी खर्चा निकालना है, वरी इज अबाउट ये मुझे अब अगले महीने का किराया भी देना है, वरी इज अबाउट मेरा कल एग्जाम है मुझे पढ़ना है, वरी इज अबाउट के मेरी पत्नी की हेल्थ ठीक नहीं है मुझे उसकी हेल्थ के लिए डॉक्टर से कंसल्ट करना है. ये होती है वरी जो रियल डिफाइंड चीजों के लिए होती है. एंग्जाइटी होती है एक्सेसिव. एक्सेसिव मतलब अरे यार कल को अगर एक्सीडेंट हो गया तो क्या होगा, अरे कल कोई पंखा गिर गया तो क्या होगा, अरे बाहर गया तो मेरे तो दो ही बच्चे हैं इनको संभाल के रखना है, इनको कहीं चोट ना लग जाए, वो एंग्जाइटी हो जाती है. तो वरी इज इंपॉर्टेंट इन लाइफ. एक्सेसिव वरी इज नॉट. एक्सेसिव वरी मतलब आपके पास एक प्रश्न है, आपके दिमाग में एक इशू है कि इसको मुझे सॉर्ट आउट करना है, ये मेरे को इसके लिए वर्क करना है, वो दैट इज वरी. वरी डे टू डे लाइफ में हर एक किसी को रहती है. वरी को और एंग्जाइटी में क्या होता है, एंग्जाइटी हो जाती है कि जब आपका आपका जो आपकी नींद खराब होनी शुरू हो गई एंग्जाइटी में, आपको आपका हार्ट रेट हमेशा बड़ी जल्दी जल्दी पंप करता है, आप अचानक चौंक जाते हैं, आप काम ठीक से नहीं कर पाते हैं, फोकस नहीं कर पाते हैं, तो जब उस स्टेज पे चला जाता है तो वो एंग्जाइटी बन जाता है. तो बहुत फाइन लाइन है, जैसे आपने कहा कि वरी जरूरी होती है जिंदगी में, वरना वरी नहीं होगी तो आप काम कैसे करें. पर फर्क ये होता है कि वरी हम एंग्जाइटी में होते हैं, हम उसे वरी कहते रहते हैं, तो वरी नहीं होती है. वो वरी तो हुई मेरे यार बेटे का एडमिशन हुआ कि नहीं हुआ कॉलेज में, मेरे बेटे को नौकरी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, मेरे पापा ठीक होंगे कि नहीं होंगे, दैट इज अ वरी. दैट इज बिकॉज़ यू हैव, दिस इज अ रियलिटी ऑफ लाइफ. वरी के लिए हमें अवेयरनेस, अगेन अवेयरनेस. अगर हम आप जैसे फॉर एग्जाम्पल, अरे बच्चों को स्कूल छोड़कर आना है, मुझे रात को खाना भी बनाना है, मुझे एग्जाम्पल, ये प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स. प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स इज द की फॉर वरी बेसिकली. अ हेल्दी लाइफस्टाइल, हेल्दी लाइफस्टाइल क्या होता है, नियम से सोना, नियम से उठना मोस्ट ऑफ द डेज, ये नहीं कि हमेशा ही बिल्कुल नियम में ही बिल्कुल मशीन की तरह चले जाओ, पर मोस्ट ऑफ द डेज टारगेट होना चाहिए कि एक रूटीन लाइफ लीड करना विद नॉट टू मैनी अनसर्टेनिटीज. अनसर्टेनिटीज ज्यादा नहीं होनी चाहिए लाइफ में. कैलकुलेशन मतलब टू सम एक्सटेंट प्लान करके चले भाई, हम अगर एंजॉय करेंगे तो संडे को बाहर जा खाना खाने जाएंगे, यानी कि जब बच्चे का मन करके, जब मेरा मन करके बाहर चले गए. रेगुलर रूटीन्स फॉलो करना, रेगुलर एक्सरसाइजेस करना, डीप ब्रीदिंग करना और प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स. मुझे अगर ये ऐसे ऐसे काम करना है तो मुझे इस समय तक ये काम खत्म कर लेना चाहिए, मुझे इस समय तक ये कर लेना सो जाना चाहिए, मुझे रात को वीडियो नहीं देखना है, मुझे गपशप नहीं लड़ानी है, मम्मी से बात नहीं करनी है, पापा से बात नहीं करनी है, क्योंकि अब 2 बज गए हैं, 3 बज गए हैं तो मेरा डिस्टर्ब हो जाएगा रूटीन, तो क्योंकि मुझे सुबह जाके ये भी करना है. तो अगर हम थोड़ा सा डिसिप्लिन अपनी लाइफ में लाएं, प्रॉब्लम सॉल्व करें रादर देन वरिंग ऑल द टाइम और गेटिंग पैनिकी. पैनिकी नहीं होना चाहिए ज्यादा, क्योंकि हम पैनिकी हम तब होते हैं जब हम सॉल्यूशंस नहीं निकालते हैं और अपनी समस्याओं को डिफाइन नहीं करते हैं. अरे ये भी है, वो भी है, वो भी है, ये भी है, वो भी है, अरे ये तो मैं भूल ही गया, अरे ये तो मैं भूल ही गई, ये तो रह गया, देखा ये हो गया, देखा वो हो गया. अब इसमें क्या होता है कि जब वहां पर काम कभी कभी ज्यादा होते हैं तो हम एक लिखना शुरू करें, उसको टाइम देके ये ऐसे ऐसे करना है, टिक कर दिया. कोई रह भी जाता है तो प्रायोरिटीज बनाएंगे तो कुछ चीज रह भी जाएगी तो ज्यादा तंग नहीं करेगी, क्योंकि जो प्रायोरिटी के मेन काम है वो हमने पहले कर लिया. तो ये इस तरीके से करने से वरी ठीक हो जाती है, क्योंकि वरी डे टू डे की समस्या है. वरी हर किसी को होती है. मुझे वरी थी कि मुझे सुबह जल्दी उठना है, आज तैयार होना है, जूम कनेक्ट होगा. आपको वरी थी कि ये सब ठीक हो जाए, सब लोग हो जाए. तो ये नॉर्मल वरी होती है. एंग्जाइटी तब होती है कि मैं तो कहां पर रहा हूं भैया, मैं तो प्रेजेंट ही नहीं कर रहा भैया, किसी तरह से कुछ कैंसिल हो जाए तो वो मेरी एंग्जाइटी चली गई. वो एंग्जाइटी फॉर एग्जाम्पल लाइफ में, डे टू डे लाइफ में, तो ये ऐसे ही होता है. हम कभी कभी एंग्जियस हो रहे होते हैं, उसका नाम वरी दे देते हैं. वरी तो सॉर्ट आउट करना आसान है, पर जब हम वरी को सॉर्ट आउट नहीं करते तो एंजाइटी बन जाती है. तो am I clear in my response? हाँ, yes sir. Sir, Pooja Diwan has given a connecting question. Sir, is anxiety always about hypothetical and imaginary situations likely to happen in the future? Not always hypothetical, excessive. वरी करना भी एंग्जाइटी हो सकती है. नॉट ऑलवेज हाइपोथेटिकल, बट शी इज राइट, यू आर राइट.
मिस दीवान कि ज्यादातर हाइपोथेटिकल सिचुएशंस के लिए होती है, लेकिन जब बहुत एक्सेसिवली आप वरी करते हैं किसी चीज के लिए तो वो भी एंग्जायटी हो जाती है। इतना ज्यादा प्री ऑक्यूपाइड है किसी चीज को लेके, मेरा बच्चा डॉक्टर नहीं बना तो क्या होगा, मेरा बच्चा इंजीनियर नहीं बना तो क्या होगा, 24 घंटे आप सोचे जा रहे हैं, वो वरी है ऑब्वियसली। बट अगर आपने बिल्कुल ऑक्यूपाइड हो रहे हैं उसी चीज में, सारी चीजें बच्चों को खेलने भी नहीं दे रहे हैं, उसको फॉर एग्जाम्पल कुछ नहीं दे रहे हैं, तो दैट मीन्स इट इज नाउ बॉर्डरिंग टू एंग्जायटी विच नीड्स ट्रीटमेंट और साइकियाट्रिक प्रोफेशनल हेल्प। बट यू आर एब्सोल्युटली राइट, ज्यादातर जिसका जो हुआ नहीं है, जो हो रिमोट पॉसिबिलिटी है, देखो एक्सीडेंट तो किसी का भी हो सकता है घर से बाहर। अगर मैं 24 घंटे ये सोचता हूँ यार मैं आज घर से बाहर निकला और मेरा एक्सीडेंट हो गया तो मेरे परिवार का क्या होगा, तो मैं क्या कर सकता हूँ, सेफ चला लूंगा गाड़ी भाई, थोड़ा घर से 15 मिनट पहले निकल जाऊंगा तो ये अपनी वरी को कम करने के लिए, और ज्यादा चौकन्ना रहूंगा मेरे आसपास लोग गाड़ी कैसे चला रहे हैं, फुटपाथ का प्रॉपर इस्तेमाल करूंगा, ये मैं कर सकता हूँ, ये मेरे हाथ में है। बट वो एक वन इन अ मिलियन चांस करोड़ों और वो टाइम एक चांस है कि मेरे को हो जाओ, बस तो रोज ही सोचता रहूंगा तो वो एंग्जाइटी हो जाएगी। तो वो वरी एक चीज के लिए है जो कि रियलिटी हो सकती है। अब बच्चा मेरा 6 साल का बच्चा बाहर जा रहा है तो ये मेरी वरी है कि वो सेफ रहेगा कि नहीं रहेगा, कोई साइकिल इग्नाइट कर दे उसे, कुछ ना हो जाए। तो वी हैव टू मेक एन एनवायरनमेंट टू मेक श्योर दैट द चाइल्ड इज सेफ। बट हमें ये नहीं करना उस तो कि 24 घंटे बच्चे को बाहर ही नहीं जाने दे रहे, वो बिकम हो गई एंग्जाइटी। तो सिचुएशन रियल है उस सिचुएशन में, पर इतना ज्यादा प्री ऑक्यूपाइड है उस चीज के लिए कि आपकी हेल्थ पे, आपके वर्क पे, आपके काम पे अफेक्ट होना शुरू हो गया। ओके सर, नाउ वी आर लाइव ऑन फेसबुक एज वेल, सो आई विल टेक अ क्वेश्चन फ्रॉम फेसबुक। मोहम्मद यूसुफ कादरी, he's telling, please sir, tell me what if I'm taking medication for anxiety? Will it make me addictive for pills? And he has written, I am on medication for anxiety and low mood since January. I'm working with Azim Premji Foundation in Chhattisgarh, especially working on tribal education. It gives me happiness, but sometimes I can't control my negative thoughts and always think about how can I educate girls of my country? Because I think if girls are educated in our country, then lots of problems will go away. Sir, I am taking medicines for this. Will it make me addictive for pills? Yeah, that's a very, very, very valid question. Now, first of all, congratulations for doing such a noble job, trying to educate children in the noble, in the tribal areas. That's a very, very noble, and salute to you for this very, very good work that you are doing. Now, and your views are very good, that you want to educate girls in our country, and you realize that education of girls is so important for the development of our society and our nation. और आपका ये अच्छा मकसद है। अब इसमें दो चीजें हैं। एक चीज तो यह है कि कभी कभी हम इतनी चिंता कर लेते हैं अपने समाज की कि हमारी फंक्शनिंग पे अफेक्ट होना शुरू हो जाता है। ये एग्जैक्टली वही है, एक्सेसिव वरी। वरी है, चिंता करनी है, लेकिन वो इतनी ज्यादा हो गई है कि आपकी फंक्शनिंग पे अफेक्ट होना शुरू हो गया, जिसकी वजह से आपको दवाइयां लेनी पड़ी, विच इज एब्सोल्युटली फाइन। अब मैं इसके दोनों एस्पेक्ट्स एक्सप्लेन करता हूं। दवाई लेनी चाहिए अगर हमारी एंग्जाइटी इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि हमारी फंक्शनिंग पे इफेक्ट होना शुरू हो गया, नींद नहीं आ रही है, खाना नहीं खा पा रहे हैं, शरीर में ताकत नहीं आ पा रही है, लिथार्जिक फील कर रहे हैं, कमजोर फील कर रहे हैं, मोटिवेशन नहीं आ रही, उत्साह खत्म हो रहा है, तो दवाई लेनी चाहिए क्योंकि ये उससे जल्दी रिकवर करती है, रिकवरी हो जाती है। जो एंग्जाइटी के लिए दवाइयां दी जाती हैं वो दो प्रकार की दी जाती हैं। एक दवाइयां ऐसी होती हैं जो लॉन्ग टर्म एंग्जाइटी को ठीक करती हैं, जो कि एडिक्टिव नहीं होती हैं। कुछ दवाइयां होती हैं जो शॉर्ट टर्म एंग्जाइटी को ठीक करने के लिए दी जाती हैं, एंड दे कैन बी हाईली एडिक्टिव। सो मेक श्योर दैट द मेडिकेशन दैट आई एम ऑन आर दे फॉर लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट ऑफ एंग्जाइटी और जस्ट फॉर अ शॉर्ट पीरियड ऑफ ट्रीटमेंट ऑफ एंग्जाइटी। बिकॉज कभी कभी ऐसा होता है कि जो दवाइयां शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए दी जाती हैं वो लॉन्ग टर्म तक कंटिन्यूड रहती हैं और फिर उनसे एडिक्शन होने के हाई चांसेस रहते हैं। तो जितनी भी स्लीपिंग पिल्स हैं, फॉर एग्जांपल, मोस्ट ऑफ द स्लीपिंग पिल्स आर हाई एडिक्टिव। और दूसरी बात जो ये है, अब जो चिंता है गर्ल चाइल्ड एजुकेशन की, क्योंकि ये बड़ी समस्या है, छोटी समस्या नहीं है,
बड़ी समस्या है और इसमें आपको काफी सारा संघर्ष भी करना पड़ता होगा क्योंकि कई परिवारों वाले भी अपने बच्चियों को नहीं पढ़ाना चाहते हैं, तो उसमें आपको ये ध्यान देना होता है कि किस तरीके से इनके परिवार वालों को समझाएं, ये जो सोच रहे हैं ये बहुत गलत सोच रहे हैं, इससे बच्चियों का भविष्य खराब हो रहा है। तो ये चिंताएं बहुत आती है और कभी कभी हेल्पलेसनेस भी आ जाती है कि यार क्या ये संघर्ष जो मेरा चल रहा है, क्या कहीं मुझे लेके जाएगा, लेके जाएगा। तो कई सारे प्रश्न उठते हैं इस तरीके के। उसका एक बहुत ही सिंपल और इफेक्टिव सोल्यूशन है, वो ये है कि हर व्यक्ति को अपना अपना काम करना है। मेरा टारगेट है मेरी लाइफ का कि मैं 10 बच्चियों को, 20 बच्चियों को, 30 50 बच्चियों को अपने लाइफ टाइम में एजुकेट करूंगा, डिफाइन कर दें अपनी समस्या को, क्योंकि ये समस्या तो बहुत बड़ी है, करोड़ों की ये समस्या है। डिफाइन योर जॉब के मुझे इतने बच्चों का ही ध्यान देना है टू बिगिन विद, ये मेरा टारगेट है। जब वो अचीव हो जाएगा फिर मैं एक दूसरा टारगेट बना लूंगा। तो जो आपने डिफाइन कर लिया अपने आप को, तो आपको जनरलाइज्ड एंजाइटी नहीं रहेगी 24 घंटे इस बात की कैसे करूं क्या करूं। दूसरा, स्टार्ट करें उन बच्चों के साथ जो आपकी बात सुनने को तैयार है, बार जो आपके साथ सुनने को तैयार है, जिनके साथ आपको कम एफर्ट डाल के बच्चियों को एजुकेट करने का अवसर मिल रहा है, क्योंकि आपकी वर्कफोर्स इकट्ठी होगी उन बच्चियों की, और जब वो बच्चियां सक्सेसफुल होंगी, आगे बढ़ेंगी, तो जो बाकी वैसे परिवार वाले हैं जो बिल्कुल रेजिस्ट कर रहे हैं, उनमें भी यार नहीं हमने गलती कर दी, खुद सोचने का मौका मिलेगा उन्हें। तो हमें इसमें भी केयरफुल रहना पड़ेगा कि हम ऐसे लोगों के बीच में ज्यादा ना जाए जो कि टोटली एंटी है। ज्यादा जाने से क्या होता है कि आपका मनोबल गिरेगा और आपकी एनर्जी इतनी ज्यादा वेस्ट होगी उस एरिया में जिसमें कि लाभ नहीं होगा, फिर आपको एंग्जाइटी बढ़ जाएगी। तो अपने मकसद को बिल्कुल बचा के रखें, संवार के रखें, उसको नरिश करें, उसको अचीव करें, लेकिन स्टार्टिंग में सिर्फ फोकस करें उन परिवारों पर, उन बच्चों पर जो कि थोड़ा कम मेहनत से आपके साथ जुड़ने को तैयार है एजुकेशन लेने के लिए। स्टार्ट ऐसे करें। इसका मैं छोटा सा किस्सा सुनाता हूँ आपको। और जैसे मैंने बताया कि जो मेरी मैं बातें कर रहा हूँ ये देश, समाज, लैंग्वेज, कल्चर, रिलीजन, इससे परे है, ये सारी बातें ऊपर से परे हैं, बट वी हैव लॉट ऑफ एग्जाम्पल्स इन स्टोरीज हैं हमारे पास जो हमें गाइड करती हैं। तो जीसस क्राइस्ट जब थे, जब जीसस क्राइस्ट ने देखा कि दुनिया में बहुत अत्याचार फैल रहा है, तो वो आके लोगों की सेवा करनी शुरू कर दी उन्होंने। तो ज्ञानी आदमी थे, बहुत बहुत इंसानियत के को रखने वाले आदमी थे। तो उनके जब थोड़े से उनके शिष्य आए, उन्होंने कहा कि सबको प्रचार करो कि भाई हेल्प करो लोगों की, गरीब लोगों की, बीमार लोगों की सेवा करो, माफ कर दिया करो लोगों को, लोग जो थोड़ी बहुत गलतियां कर तुम अपने आप को माफ कर दो और उनको भी माफ कर दो। जो चलन था रोमन एम्पायर का कि वो लोग सपोर्ट कर देंगे, तो वो कई परिवारों में घर पे नॉक नॉक करके जाते थे ज्ञान बांटने के लिए कि जीवन को अच्छा बनाओ, मीनिंगफुल बनाओ। तो उनको बहुत ज्यादा वो करना पड़ता था, नेगेटिविटी का सामना करना पड़ता था बहुत ज्यादा। कई लोग बिल्कुल सुनते नहीं थे, लताड़ के गालियां देके बाहर निकालते थे। तब जीसस क्राइस्ट ने उनसे कहा था, उन्होंने ये कहा था कि कौवे के सामने हीरे मत फेंको। इसका मतलब ये था कि जिसको आपकी वैल्यू नहीं है, आप जो दे रहे हैं उसके सामने ज्यादा मत करो, जिनको क्योंकि उससे तुम्हारी एनर्जी बहुत बढ़ जाएगी, खराब हो जाएगी। आप उन लोगों पे फोकस करना शुरू कर दो जो कि आपकी बात सुनने को तैयार है, वहां से आप स्टार्ट करो, तो आपकी एक वर्कफोर्स इकट्ठी हो जाएगी। तो 10 में से एक आदमी लगेगा जिसमें आप मेहनत करोगे तो आपको रिजल्ट भी मिलेगा आगे मूव फॉरवर्ड करने का। तो ये प्रायोरिटाइजेशन, क्योंकि क्या है, ये एक प्रिंसिपल है, पेरेटो प्रिंसिपल ये कहता है कि दुनिया का कोई भी काम हो, 80% काम 20% मेहनत से हो जाता है, और जो बाकी 20% है उसमें 80% मेहनत लगती है। इसको पेरेटो प्रिंसिपल और हर एक चीज में अप्लाई होता है। अब हेल्थ सर्विसेज में देख लो, अगर हम 20% मेहनत 80% चीजों में लगा देते हैं प्रॉपर तरीके से, 20% पैसा या रिसोर्सेज, तो 80% लोगों को फायदा होता,
और अगर हम और जो बाकी 20% है उसमें, क्योंकि वो डिफिकल्ट एरिया होता है, कॉम्प्लेक्स होता है, उसमें 80% एनर्जी लग जाती है। मैं बच्चों को भी जब पढ़ाता था, अभी भी समझाता हूँ जो एंट्रेंस की तैयारी करते हैं, मैं इनको कहता हूँ कॉमन थिंग फर्स्ट, 80% कोई भी पेपर सिंपल होता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है। तो जब तैयारी करते हो, पढ़ाई करते हो, तो 80% अपनी 20% मेहनत पे पहले 80% पोर्शन कंप्लीट कर लो। अब जो तुम्हारा 20% डिफिकल्ट काम रह गया है उस पर 80% मेहनत लगाओ, अगर तुम्हारे पास बची है तो, अगर टाइम बचा है तो, मेहनत तो लगेगी, ठीक है। तो क्योंकि 100% नहीं आता, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम है कुछ भी, उसमें 80% 90% 85% पे सिलेक्शन हो जाता है जनरली, और वो बेसिक नॉलेज होती है। जनरली क्या करते हैं हम लोग लाइफ में, बच्चे भी क्या करते हैं, वो 20% जो डिफिकल्ट चीज है उस पर इतनी मेहनत करेंगे, यार ये डिफिकल्ट है, मुझे पहले ये चीज सीखनी है, पहले यार जो सिंपल चीज है उसको तो पक्का कर लो। इस चक्कर में उनकी जो नॉलेज में भी गैप्स आ जाते हैं, वो कॉम्प्लेक्स चीजें तो थोड़ी बहुत समझ में आएंगे, जो बेसिक फंडामेंटल चीजें वो मिस हो जाती है। तो इसी तरीके से जो कार्य आप कर रहे हैं, द वर्क दैट यू आर डूइंग, द सिंपल वे, यू नो द डिटेल्स ऑफ इट, एंड व्हाट आई एम सेइंग इज प्रोबब्ली यू नो इट, बट डिफाइनिंग द सिचुएशन हेल्प्स। तो अपना डिफाइन कर लें एक चीज को, कि गर्ल चाइल्ड का मुझे सिंपल सिंपल धीरे धीरे तिनका तिनका करके बढ़ता है, बूंद बूंद से समुद्र बढ़ता है। तो आप अपना डिफाइन कर लें कि मुझे पूरा दुनिया का नहीं सोचना, पूरे देश का नहीं सोचना है, मुझे सिर्फ 12 बच्चों के लिए, 20 बच्चों के लिए, इन बच्चों के लिए सोचना है। तो आपकी लाइफ थोड़ी डिफाइंड हो जाएगी, जब वो अचीव हो जाए तो अगला गोल बना लें। दूसरा ये कि आप अपना कंटिन्यू रखें, ये संघर्ष का काम होता है, ट्राइबल एरियाज में एजुकेट करना बहुत डिफिकल्ट काम होता है, तो आपके अंदर रेजिलियंस तो बहुत ज्यादा है ही, आप एक स्ट्रॉन्ग व्यक्ति तो है ही, वरना इतना मुश्किल, इतना आसान नहीं होता ये सब करना जो आप कर रहे हैं। जो मेडिकेशन है, इस बात का अपने डॉक्टर से कंफर्म कर लें कि ये इनमें से कोई ऐसी मेडिकेशन तो नहीं जो शॉर्ट टर्म में दी जाती है, क्योंकि शॉर्ट टर्म वाली मेडिसिन एडिक्टिव होती है और लॉन्ग टर्म वाली मेडिकेशन एडिक्टिव नहीं होती है, उनको लेना चाहिए, वो हेल्प करती है। प्लस साथ में जो एंग्जायटी मैनेजमेंट की टेक्निक्स हैं, जैसे कि डीप ब्रीदिंग, एक्सरसाइजेस, ईटिंग हेल्दी, फॉलोइंग अ रूटीन, ये सब चीजें हेल्प करती हैं। Have I responded to your question? Yes, sir. I think so. He'll be satisfied. Now we take the next question. This is from Dr. Sayyed Mubin Zehra. Is anxiety connected to sensitivity of an individual? As for some individuals, certain issues are irrelevant, and for some, they are important. How to control anxiety in a sensitive individual? Very, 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 very good question. So, as I said earlier, the same situation can generate different reactions in different people. Some people may become very anxious with the same situation, and some people may not bother about it at all. तो हर एक व्यक्ति का जो रिस्पॉन्ड करने का तरीका होता है सिमिलर सिचुएशन, वो अलग अलग होता है। तो इसलिए हम ये कभी नहीं कहते अबे ये छोटी सी बात है, क्या हो गया यार, हम तो देखो, हमें देखो, हम तो इतने बड़े बड़े झेल लेते हैं, तुम इतने में घबरा जाते हो। ऐसा बोलने से आप थोड़े उस दूसरे व्यक्ति को जो जल्दी घबरा जाता है, जो सेंसिटिव होता है, Ravinder, have we lost the connection? Yes, ma'am. We'll try to join again. Yes, sensitive hai. Isko main isko dheere dheere uski sensitivity ko kam karna. थैंक यू, क्षमा करें, मेरा कनेक्शन लूज हो गया, कनेक्शन कट गया था यहाँ से। ठीक है सर, यू हैड आंसर्ड दैट क्वेश्चन, देन वी गो ऑन टू द नेक्स्ट। There is a question from Seema Gupta.
In Indian society, there used to be the process of rituals after death. Most of us yes. in this pandemic time. How should we console our near and dear ones over the phone? Yes. A very, very valid question. Because सबसे बड़ी समस्या इस समय ये भी हो रही है कि जो हमारा grief process है या bereavement process है वो हो ही नहीं पा रहा है क्योंकि जो rituals थे इसका एक बहुत बड़ा meaning होता है जब कोई हमारा near dear ones अपना अपना शरीर छोड़ के उसकी आत्मा जाती है तो उसमें एक जो ritual होता है वो बड़ा important होता है कि वो हमें इस process से ले जाता है कि एक प्रोसेस जो है कि भाई हाँ ये हमारे साथ थे अभी हमारे साथ नहीं है इनका सिर्फ बॉडी है एक लाइफलेस बॉडी है अभी बॉडी जाएगी एंड अब हमें हमें इस बॉडी से भी पार्ट करना पड़ेगा अब हम इससे अलग हो जाएंगे इस बॉडी से फिर वो सारे समाज के सारे लोग मिलते हैं उस व्यक्ति के जीवन काल को याद करते हैं हम अपनी कनेक्टिविटी उस व्यक्ति से दोबारा जोड़ते हैं सब लोग मिलके जोड़ते हैं कि हमारा क्या कनेक्शन रहा है उस व्यक्ति के साथ धीरे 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 प्रोसेस आता है उसमें फिर शरीर को प्रकृति से मिला दिया जाता है और उसके बाद सब लोग मिलते हैं एक दूसरे के साथ अपना अपना दुख शेयर करते हैं उस व्यक्ति की अच्छी बातें याद करते हैं उस व्यक्ति से सीखते हैं कि हमें उस व्यक्ति कि अच्छी बातें अपनानी चाहिए और मूव ऑन करते हैं तो ये जो प्रोसेस है ये प्रोसेस इस समय बंद हो गया है क्योंकि सिचुएशन ऐसी आ गई है तो इस स्थिति में हम जो ग्रीव करने का तरीका है उसका तरीके को डिफरेंट करना पड़ेगा उसको दूसरे तरीके से अपनाना पड़ेगा क्या होता है एक हमारे हमारी संस्कृति में एक इम्पॉर्टेंट चीज है हमारी संस्कृति में एक इम्पॉर्टेंट चीज ये है कि समय के हिसाब से अपने अंदर बदलाव लाना चाहिए संस्कृति है जो हमें सिखाती है कि कभी किसी भी एक चीज पर अटके मत रहो मूव ऑन करो लाइफ में और मूव ऑन करने का तरीका यह है कि अगर एक स्थिति नहीं काम कर रही तो दूसरी स्थिति डेवलप करो अब परिस्थितियां चेंज हो गई हैं तो अलग तरीका क्या है टेक्नोलॉजी है हमारे पास तो हमारे पास वो जो पहले हम एक दूसरे के साथ व्यक्ति एक दूसरे के साथ बैठता था महसूस करता था एक दूसरे की प्रेजेंस को फिजिकल प्रेजेंस को उसके हिसाब से उसका बहुत ही महत्व था अपने आप में लेकिन अब एक कठिन परिस्थितियां हैं तो उसमें हमें दूसरा तरीका निकालना पड़ेगा और उसे एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि हम जूम पे एक दूसरे से बातें करें जूम पे एक दूसरे को तसल्ली दें सारे परिवार को इकट्ठा करें जूम पे क्योंकि मैं यहाँ पे हालांकि मैं इंग्लैंड में रह रहा हूँ यहाँ पे डायरेक्ट इतना इफेक्ट अभी नहीं है पिछले साल बहुत ज्यादा इंडिया की तरह ही था तो मेरे कई मित्र गण हैं मेरे अपने कजन्स हैं जिनको कि मैंने लूज कर दिया है जो कि बहुत ही डिफिकल्ट टाइम रहा है हम सबके लिए अभी भी बहुत डिफिकल्ट टाइम है यहाँ रहते हुए भी तो हम लोगों ने सबके साथ कनेक्ट किया जूम पे सारे परिवार को इकट्ठा किया जूम पे जिस तरह से हम अब इकट्ठे हो रहे हैं जैसे इस ये मीटिंग जैसे हो रही है हमने एक दूसरे के साथ शेयर करा भजन गाए और जो कि हर एक का जो अपना बिलीफ सिस्टम है उसके हिसाब से और हम सब ने शेयर किया तो वो उसको रिप्लेस तो नहीं कर सकता जो हम इन पर्सन बैठ के एक दूसरे के साथ बैठ के जो कर पाते हैं लेकिन वी हैव टू मेक श्योर कि जो अवेलेबल साधन हैं हमारे पास और वी शुड बी थैंकफुल टू गॉड अगेन दैट एटलीस्ट वी हैव टेक्नोलॉजी ये जो महामारी आज आई है टेक्नोलॉजी के टाइम में आई है हमारे वक्त में कि हम फोन पे बात कर सकते हैं इंटरनेशनली किसी भी तरीके से फोटो तस्वीर लाइव कॉन्टेक्ट कर सकते हैं लाइव वीडियोस शेयर कर सकते हैं जो 1920s में जो महामारी आई थी वो वाली महामारी में तो लोग कनेक्ट में नहीं रहे एक दूसरे के पता ही नहीं कुछ कौन कहाँ चला गया या फिर बहुत दूर क्यों जाए अपने देश की बात करें जो 1940s माइग्रेशन हुआ था मास ह्यूमन माइग्रेशन दैट इज द बिगेस्ट इन रिकॉर्डेड हिस्ट्री
Yes, would you? Ravinder, on resources. Are you able to hear me? There was some connective. Now it's fine. It's fine. तो मैं ये बात कि ये जो हर एक के जीवन काल में एक बड़ी एक ऐसी गहन समस्या आती है, तो हमारे को फिर भी थैंकफुल होना चाहिए सीमा जी के हमारे पास अभी भी जो है उसका मैं बेस्ट यूज करना है। और हम लोग जैसे हैं, ये मैं सिर्फ आपके लिए नहीं कह रहा, मैं सबके लिए कह रहा हूँ कि हम लोगों को, जैसे हमने भी कहा था हम प्रायोरिटी सेट करेंगे क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं है, तो उसमें हमें जैसे कंस्ट्रेंट रिसोर्सेज के साथ काम करना पड़ता है ना कई बार, तो ये कंस्ट्रेंट रिसोर्स है इस समय कि हमारे पास जैसे डॉक्टर हैं, जैसे हमारी, मैं अपने हॉस्पिटल की बात बताता हूँ आपको, मैं कोरोना की वजह से आधी नर्सेस काम नहीं कर पा रही हैं, बीमार हैं, तो हमारे पास रिसोर्सेज बड़े कंस्ट्रेंट हैं, बड़े लिमिटेड रिसोर्सेज, जो ठीक है उन पर प्रेशर ज्यादा आ रहा है क्योंकि उनको ज्यादा काम करना पड़ रहा है, गालियां भी ज्यादा सुननी पड़ रही है मरीजों की कि तुम ठीक से नहीं कर रहे हो, नहीं बोल रहे हो, तो वो एक प्रेशर है सबके ऊपर। पर हम वो कोशिश कर रहे हैं करने की जो हम इस समय कर सकते हैं, हम ये हाथ पे आदर के नहीं बैठे, हमें सरकार से ये नहीं कहता कि मैं डॉक्टर लॉ बना, हम तो नहीं करेंगे, बड़ा मुश्किल है ये करना, नहीं करा, तो जो भी अवेलेबल है, चाहे फोन पे बात कर रहे हैं मरीज से, चाहे जूम पे बात कर रहे हैं, अटेंड एनीवेयर पे कर रहे हैं, किसी को हल्का फुल्का प्रॉब्लम है तो कह रहे हैं यार प्लीज आप थोड़ा सहन कर लो, हमें बड़ा डिफिकल्ट पेशेंट है उसको पहले सॉर्ट आउट करने दो, ये एक्टिवली सुसाइडल है इसको पहले मुझे सॉर्ट आउट करने दो, आपसे सिर्फ परेशान हो, थोड़ी योगा खा लो, दो दवाइयां खा लो, थोड़ा सेटल हो जाओ अपने आप को, इतना ज्यादा आप हमें कोऑपरेट करें हमारे साथ, तो कोऑपरेशन और अडेप्टेशन इज द की बेसिकली। तो इस डिफिकल्ट परिस्थिति में विदाउट अ डाउट ये बहुत ही डिफिकल्ट समस्या है, क्योंकि मैंने भी अपने बहुत क्लोज रिलेटिव्स खोए हैं, और एक मेरे कजन थे जिनका बचपन से मैं साथ बिताता था, उन्हें जब मैं छोटा था मुझे बहुत संभाला था उन्होंने, जब मैं छोटा था बहुत मेरे साथ रहे थे, तो मैं उनको देख भी नहीं पाया, कुछ भी नहीं कर पाया। तो अब ये डिफिकल्ट समस्या है, डिफरेंट टाइम है, डिफरेंट तरीके से है, तो अपने भाई से बात, अपने जो कजन ब्रदर से बात करी, उसका भाई था, उनकी भाभी से बात करी, भाभी के साथ टच में रहा और रहता हूँ, अभी भी रहता हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ मैं, तो हमें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए और इसके बारे में ज्यादा हमें दुखी नहीं होना चाहिए कि क्या नहीं। मैं सीमा जी आपके लिए नहीं कह रहा, मैं सबके लिए कह रहा हूँ, हम सबके लिए, हमें अब ये सोचना है कि हमारे पास क्या है, तो जो शिफ्ट है फ्रॉम दिस, हमें ये करना पड़ेगा क्या है, उसका बेस्ट यूज कैसे बनाना है, और हमारा भारतीय कल्चर तो इसके लिए प्रसिद्ध है दुनिया में, हमने हजारों वर्ष बहुत डिफिकल्ट समय देखा है, पर हर परिस्थिति में हमने हिम्मत नहीं हारी है, हम आगे बढ़ते गए, अपने आप को मजबूत बनाते गए, अडेप्ट करते चले गए, आगे बढ़ते रहे, इसलिए हमारा अभी तक संस्कृति बची हुई है, तो हमें हमें इस तरह से चलना चाहिए। सॉरी अगर मैं कुछ ज्यादा बोल गया हूँ और अगर ज्यादा मैंने किसी को हर्ट कर दिया हो, बट वी हैव टू बी पॉजिटिव एंड वी हैव टू लुक एट द पॉजिटिव साइड ऑफ थिंग्स, मेक द बेस्ट यूज ऑफ व्हाट वी हैव। थैंक यू सर। Can we, Ravinder, unmute Dr. Vinay Vikas, because I'm not able to take his questions because I'm not understanding what he's trying to say. Ravinder? Vinay ji, please unmute kijiye. हाँ, उनका कुछ comment है, वो question तो है नहीं, I don't think that he's asking some question. Yes, sir. Question भी है. Hello? हाँ जी. ये मैन में हमें ये समझ में नहीं आ रहा है कि सोसाइटीज पे गेट्स क्यों नहीं लग रहे, इसकी बड़ी जो प्रॉब्लम, मेरी जो प्रॉब्लम है, मैं काफी रेस्टलेस हूँ, क्योंकि मेरे हिसाब से बहुत बड़ी एक क्राइसिस आने जा रही है। वैक्सीन लगने के बाद भी लोगों को, रिपोर्ट्स जो मुझे मिल रहे हैं फ्रॉम यूपी, एमपी, बिहार, बंगाल एंड ऑल दीज रिपोर्ट्स आर जेन्युइन, प्रॉपर जब तक मैनेजमेंट नहीं होगा, हमको तो लगता है कि हम सभी कहीं साइको पेशेंट ना बन रहे हैं। और सर बता रहे हैं अध्यात्म के बारे में, अध्यात्म के बारे में, तो मुझे तो नहीं लगता कि ये मतलब क्या प्रॉब्लम है। और मेरी जो ये डिमेरिट है वो हर मतलब शॉर्ट टेम्पर्ड हो जाना फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग, और लोगों में डिमेरिट्स देखना, अपने में भी डिमेरिट्स देखना, तो आखिर मैं इसको सॉल्व कैसे करूं, मुझे समझ ही में नहीं आ रहा है, आई एम क्वाइट रेस्टलेस। ओके सर, नहीं आपने अच्छा सवाल पूछा विनय जी। मैं सिर्फ अध्यात्म की बात नहीं करता, मैं एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ, मैं बहुत सारे तरीके बता रहा हूँ जिसमें जी लाइफ में हम कैसे कोप कर सकते हैं।
अध्यात्म की बात मैंने सिर्फ इतनी सी करी है, मैंने एग्जांपल्स दिए हैं हिस्ट्री में से, और मैंने ये नहीं कहा अध्यात्म इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम रिलीजन, सो विच इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम रिचुअलिस्टिक बिहेवियर्स इन रिलीजन. अध्यात्म इज आत्मचिंतन, बेसिकली सेल्फ रिफ्लेक्शन, बेसिकली रिफ्लेक्ट करना कि हमारा जो बिहेवियर है, हमारी जो सोच है, क्या वो सही है, क्या वो अनुकूल है परिस्थितियों के. इस समय जैसे आपने बिल्कुल सही कहा, ऐसे में बहुत गुस्सा आता है कि ये क्या हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है, कैसे होगा, सोसाइटी में गेट क्यों नहीं लग रहा है, तो लोग क्यों मिल रहे हैं, क्यों जुल रहे हैं, तो ये प्रश्न बिल्कुल लाजमी है. और इससे परेशान होता है मन, जब परेशान होता है तो गुस्सा भी आता है, क्रोध भी आता है. बट हमें ये समझना होगा कि ये स्थिति एक बड़े स्केल पर हो रही है. ये पूरे देश में हर प्रकार के लोग होते हैं, हर प्रकार के, कई लोग रिस्पॉन्सिबल होते हैं, कई लोग नहीं होते हैं रिस्पॉन्सिबल. सबकी अलग अलग समझ भी होती है इसको लेने की. तो हमें जितना हम अपने लेवल पे कर सकते हैं कि पहले अपने आप को शांत रखें, अपने आप को संयम में रखें, और अपने परिवारजनों में पैनिक ना क्रिएट करें. पैनिक कोई भी जब समस्या बड़े लेवल पे, सामाजिक लेवल पे और कम्युनिटी लेवल पे और बड़े लेवल पर होती है, जिसमें ज्यादा बहुत सारे ज्यादा लोग इन्वॉल्व होते हैं, उसमें सबसे बड़ी समस्या जो आती है वो होता है पैनिक क्रिएट करना. तो पैनिक नहीं क्रिएट करना है, बड़ी से बड़ी समस्या, बहुत बड़ी समस्या है इस समय ये. हमें मेक श्योर करना है कि लोग वैक्सीन लें, हमें मेक श्योर करना है कि लोग सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें, हमें समझाएं एक दूसरे को, लेकिन लड़ना नहीं है किसी से, क्योंकि लड़ने से तो और लोग नहीं सुनेंगे, लड़ने से लोग आपको इंपॉर्टेंस भी नहीं देंगे कि आदमी हमारे वैसे ही परेशान है, लड़के गुस्सा करके हमारा दिमाग और खराब कर रहा. सॉरी मैं बहुत हार्श प्रोड्यूस कर रहा हूँ, लेकिन आपके लिए नहीं कर रहा, ये सबके लिए साथ होता है. ये जो नेचुरल थिंकिंग प्रोसेस हम सबके साथ ऐसा होता है, हमारे साथ भी हो रहा था एज डॉक्टर्स भी. हमने क्या, हमें कर करके यार यहाँ पे हम मेंटल हो रहे हैं खुद ही, वैसे हम साइकियाट्रिस्ट हैं, वी आर नॉट एबल टू कोप विद ऑल दिस आवरसेल्व्स, और फिर सभी हो रहा है. फिर हमने कहा नहीं यार ठीक है, सबका एक एक सोचने का तरीका होता है, तो वी हैव टू मेंटेन आवर काम, हमें अपने आप को काम रखना है परिस्थिति के लिए, जो हम कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं वो करें, उसमें समस्या का हिस्सा ना बने. क्योंकि अब अगर हम सब कहेंगे भाई आप वैक्सीन लगाएं, वैक्सीन की भ्रांतियां अलग करें, रेगुलर बेसिस जो मिल रहा है, जहां मिल रहा है, जैसे मिल रहा है, ठीक है अभी देश में एक शॉर्टेज है, कई सारी चीजों की शॉर्टेज है, तो जहां जो मिल रहा है उस पर आराम से संयम से करें, पैनिक ना क्रिएट करें किसी के भी माइंड में, क्योंकि सब लोग बहुत ही परेशान है. किसी तरह से लोग अपने आप को इकट्ठा कर रहे हैं इस डिफिकल्ट टाइम में, मजबूत रखने की कोशिश कर रहे हैं अपने आप को इस डिफिकल्ट टाइम में. तो गुस्सा कम करने के जो है वो तरीके सिंपल होते हैं, जैसे कि थोड़ा डीप ब्रीदिंग करें, थोड़ा एक्सरसाइजेस करें, अपने मन को समझाएं कि ये वक्त बहुत खराब है, हमें अपने लेवल पे, अपने स्तर पे जो हम कर सकते हैं हल्का फुल्का करें. देखो तो दोष देना आसान होता है, सरकार को दोष दे दो, डॉक्टरों को दोष दे दो, सोसाइटी के लोगों को दोष दे दो, और उसी में ही उलझे रहो, लेकिन उससे फायदा किसी का नहीं होता है. वो जो एक होता है ना, जब इंसान डूब रहा होता है ना, तो इंसान डूब, तो इंसान को सिर्फ कोशिश करनी चाहिए कि उसको जो डूब रहा है उसको बचा लो. उस समय ये मत सोचो मैंने पहले मना करा था वहां बच जा, मैंने पहले कहा था कि वो पानी में बच जा, तैरना आता नहीं है, तो उस एनालिसिस में करेंगे तो वो भी डूबेगा, आप भी डूबोगे. तो आप अपने परिवार जिनको पहले जो डूब रहा है उसको पहले बाहर निकालो, जब वो पूरा बच जाए, साफ सुथरा हो जाए, तब एनालिसिस करो कि भाई तू गया क्यों था वहां पे, तेरे को बोला था ना जाएगा डूब जाएगा. पर आप डूबते इंसान को समझाने बैठ जाओगे तो स्थिति सके. तो अभी हमारा देश डूब रहा है, हमारा लोग डूब रहे हैं इस समय, लड़ाई झगड़े में ना रहे, क्या करना चाहिए था, क्या नहीं करना चाहिए था उस पर एनालिसिस ना करें, क्या कर सकते हैं आज की डेट में उस पर ध्यान दें. जब ये महामारी का प्रकोप कम हो जाएगा, जो कि 100% होगा, प्रकृति का नियम है ये होगा, तब एनालाइज करें इन सारी चीजों के, लोग हमने कहाँ गलतियां करी, क्या अच्छे काम किए हमने, क्या गलत काम किए, ताकि हम बेटर प्रिपेयर्ड रहे नेक्स्ट टाइम के लिए. एब्सोल्युटली करेक्ट डॉक्टर गुप्ता. नाउ वी आई विल टेक अ क्वेश्चन, अ कपल ऑफ मोर क्वेश्चंस. वन इज फ्रॉम मिस अनुप्रिया अरोड़ा. I wanted to know that in this pandemic period, we want to help our friends and relatives, but can't do it. And this leads to stress. How can we cope with it? Very valid. Very, बहुत ही common है. और इसमें सबसे बढ़िया तरीका यही है कि एक दूसरे के touch में रहें. एक दूसरे के touch में रहें, hello, hi, पूछते रहें. ये सबसे बड़ा support होता है.
और ये मैसेज कम्युनिकेट करते हैं कि हम एक दूसरे के साथ हैं। सबसे बड़ी चीज जो होती है ऐसी स्थिति में जबकि आउट ऑफ कंट्रोल है, तो उसमें हम एक दूसरे के साथ हैं, खुशी में भी गम में भी। ये रियलिटी ऑफ लाइफ जो टेस्ट है, ये बहुत बड़ा टेस्ट हो रहा है हमारा, मानवता का टेस्ट हो रहा है इस समय, कि हम जो बोलते हैं, जो हम समझते हैं, क्या हम एक्चुअली प्रैक्टिकल लाइफ में अपना रहे हैं या नहीं अपना रहे हैं। तो इस महामारी के वक्त में, जहाँ की हर घर में, मैं बहुत ज्यादा नेगेटिव वर्ड यूज नहीं करना चाहता हूँ, वी ऑल नो कि क्या हो रहा है, स्थिति असहनीय है किसी हर तरीके से, तो हमें बस ये कोशिश करने की हम एक दूसरे के साथ रहें, एक दूसरे को ये मैसेज मिलता रहे कि हम एक साथ हैं, कुछ अनचाहा होता भी है तो भी दूसरे के साथ हैं, एक दूसरे के लिए अवेलेबल हैं, जिस किसी भी शेप और फॉर्म में मदद कर सकते हैं वो मदद करें एक दूसरे के लिए। और ये कोशिश करें कि हमें स्ट्रॉन्ग बनना है विपरीत समस्या को झेलने के लिए, और कोशिश करें कि अपने प्रियजनों को भी यही मैसेज दें कि ये एक ऐसा वक्त है जिसमें कि हम सबका जो हेल्दी है उनको मानसिक तौर पे भी हेल्दी रहना बहुत जरूरी है। अगर हम हेल्दी रहेंगे तो हम बाकी परिवारजनों की मदद कर सकेंगे, बाकी परिवारजनों की मदद ले भी सकेंगे। जब हम हेल्दी नहीं होते तो मदद भी नहीं ले पाते हैं दूसरों की, बड़ा मुश्किल होता है इस समस्या में। तो एट दीज टाइम्स, और कोरोना की बातें कम करें, मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है, कोरोना के लिए क्या क्या करना चाहिए उन सब का पालन करें, जो डॉक्टर्स ने, सरकार ने बहुत सारे जो बताई है, गाइडेंस दी है, सोशल डिस्टेंसिंग की, मास्क पहनने की, जहां अवॉइड हो सके एसेंशियल ट्रैवल पर ही फोकस करें, एसेंशियल मीटिंग पे ही फोकस करें, जहां अवॉइड कर सकते हैं करें, उन सबको फॉलो करें। लेकिन कोरोना के बारे में ज्यादा बातें करना, ज्यादा सोशल मीडिया पे नेगेटिव इंफॉर्मेशन देखना, इस सबसे मन पे बुरा असर पड़ता है, हम सबका उत्साह कम होता है, पॉजिटिविटी कम होती है। पॉजिटिविटी तो डेवलप करनी पड़ रही है, देयर इज नथिंग इन द एनवायरनमेंट टू गिव अस पॉजिटिविटी। तो हम अभी हम पर हमें जैसे मैंने पहले भी बताया था कि वी आर नथिंग बट एन इंटरेक्शन विद ईच अदर। तो एक मानव और समाज, मानव और एनवायरनमेंट का ये आपस में एक दूसरे के साथ जो है ये एक तालमेल है। तो हमारा जो एनवायरनमेंट है वो हमारे से विपरीत है, पर इट डज नॉट मीन कि हमें भी एनवायरनमेंट से टोटली अफेक्ट हो जाना चाहिए। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम पॉजिटिव रहें, अपने एनवायरनमेंट को पॉजिटिव बनाने की कोशिश करें। तो इट्स अ फाइट बिटवीन एनवायरनमेंट एंड आवरसेल्व्स एट द मोमेंट, एंड वी हैव टू मेक श्योर कि जो हमारा तालमेल है, आर प्रेजेंस विद द एनवायरनमेंट और आर कनेक्टिविटी विद द एनवायरनमेंट, उसमें थोड़ा सा संतुलन डेवलप हो। मैं बहुत स्पेसिफिक नहीं हो रहा हूँ आपके प्रश्न को लेके, लेकिन जैसे हमने बताया कि रेगुलर बेसिस पे फिल्में देखें, मिलके फिल्में देखें, जोक्स पढ़ें, हालांकि गिल्ट होता है ऐसे में, नो डाउट अबाउट इट, ये ऐसे में गिल्ट होना लाजमी है कि हमने एक नियर डियर वन लूज करा है, एक नियर डियर वन बीमार है, हम खुश कैसे रह सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। लेकिन अगर आप खुश नहीं रहेंगे तो आप आपका जो परिवारजन जो कि बीमार है उसका ध्यान कैसे रखेंगे, आपके परिवार में जो बाकी लोग हैं जो कि अभी स्वस्थ हैं उनका ध्यान कैसे रखेंगे, नहीं रख पाएंगे ना, क्योंकि आप खुद ही नेगेटिविटी में है, आप खुद ही वो है, तो उसका असर एक दूसरे पे पड़ता है, छोटे बच्चों पे पड़ता है, बच्चों का ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। अगर मम्मी पापा दोनों ही परेशान घूम रहे हैं तो बच्चों पे बड़ा नेगेटिव असर पड़ेगा इस बात का। तो ये एक टाइम है जबकि हमें सारे रिसोर्सेज, अपने अंदर के रिसोर्सेज जो है, हमारे अंदर की क्षमताएं हैं, उनको पॉजिटिवली बिल्ड करके प्रेजेंट करना है ताकि हम इस समस्या का डट के सामना कर सके। थैंक यू डॉक्टर गुप्ता। देयर इज अ रिलेटेड क्वेश्चन बाय मिस बलजीत कौर। ड्यू टू वरी एंड एंजाइटी वी आर ओवर रिएक्टिंग एंड हाउ टू हैंडल दिस, एज आई डू नॉट वॉन्ट दैट माई चाइल्ड शुड सफर फ्रॉम दिस। So the yes, same. Absolutely. Yeah. Same, yeah, exactly. You are absolutely right, ma'am. ये इसका तरीका बड़े सिंपल है वैसे, मैं आपको बताऊं, to be very honest. Life is simple actually. ये मेरे मैं मानसिक रोगों में, मानसिक परेशानियों में, दिक्कतों में पूरा मैंने almost 26 years बिताए हैं, और मैंने रियलाइज करा कि लाइफ इज बेसिकली मोर इज वेरी सिंपल। सिंपल है पर हमसे इतनी कॉम्प्लिकेटेड बन जाती है, हम नहीं बनाते, बन जाती है हमारे लाइफस्टाइल में, हम इन्वॉल्व हो जाते हैं कि हम पूरा उलझ जाते हैं उसमें। तो उसका तरीका यह है, मैं आपको सिंपल तरीका बताता हूँ। कुछ चीजें होती हैं जो बड़ी जरूरी होती हैं। एक चीज सबसे बड़ी जरूरी होती है कि हमें समस्या
को डिफाइन करना, मैं जनरल बात बता रहा हूँ, सिर्फ कोरोना से रिलेटेड नहीं बता रहा मैं आपको, कहीं भी कोई प्रॉब्लम आती है उसको पहले डिफाइन कर ले कि मेरी प्रॉब्लम एक्चुअली में है क्या। नहीं तो नॉर्मली हम हवे एक सी चिंता करे रहते हैं, अभी ये भी है वो भी है वो भी है, अरे ये क्या ये नहीं, डिफाइन करें कि मेरी प्रॉब्लम है क्या, क्योंकि जब प्रॉब्लम डिफाइन हो जाती है तो सोल्यूशन निकालना आसान होता है। अब जब प्रॉब्लम डिफाइन कर ली मैंने, फिर हमारे पास होना चाहिए सोल्यूशन क्या है। सोल्यूशन का मतलब प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स। सो वी हैव अ प्रॉब्लम एंड नाउ वी आर फोकसिंग ऑन लर्निंग प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, कि इसको हम कैसे सॉल्व करें इस समस्या को। तो ये जो प्रोसेस है, एट द सेम टाइम इस प्रोसेस में क्या चीजें हेल्प करती हैं, सिंपल चीजें हेल्प करती हैं, जैसे डेली ध्यान करना, एक्सरसाइज करना, रूटीन। मैं बहुत सिंपल बता रहा हूँ, मैं बहुत डिटेल में नहीं जा रहा हूँ आपके साथ, क्योंकि सब नेट भरा पड़ा है इन सारी चीजों से, तो मैं उन चीजों में जा ही नहीं रहा कि क्या क्या हम चीजें कर सकते हैं। बहुत सारी चीजें मेंशन है, मेरे पास सारी सारी एक्टिविटी यहाँ पे पड़ा है, चीजें खेलना रखें, घर पे खेल सकते हैं, घर पे खेलें, फिल्में देखें, कैरम बोर्ड खेलें, मिलके साथ मिलके खाना खाएं। तो ये सिंपल चीजें बहुत हेल्प करती हैं। तो अगर आप ये समझें कि स्थिति खराब है, स्थिति विपरीत है, और घर में हम लूज भी कर रहे हैं, बहुत सारे फ्रेंड्स को लूज कर रहे हैं, फैमिलीज को, रिलेटिव्स को, बहुत सारे रिलेटिव्स को लूज कर रहे हैं, पर ये प्रकृति का एक हम पर एक वो है, ये एक नेगेटिव इफेक्ट है जो हमारे कंट्रोल में नहीं है, और शायद था भी कुछ हद तक, हमने सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन नहीं करी, हमने एक लॉकडाउन, मेजर लॉकडाउन के बाद बिल्कुल ऐसे फ्री हो गए जैसे पता नहीं कहां से, जैसे कहते हैं जेल से छूटकर भागे हैं, तो ऐसा वाली स्थिति आ गई थी जो मुझे पता चला वो है। ऐसा ही है, सिर्फ इंडिया में नहीं हुआ, इंग्लैंड में भी ऐसा ही हुआ है, हर जगह लोग बीचेस पे इकट्ठे हो गए बुरी तरीके से, जब जैसे थोड़ा सा सरकार ने थोड़ा सा खुला, लोग ऐसे हो गए जैसे जिंदगी में कभी, मतलब वही जैसे काला पानी की जेल से बाहर छूट कर आए, तो ऐसे मिलना जुलना शुरू हो गया, फिर एकदम पूरा फैल गया बुरी तरह से पूरे इंग्लैंड में, और इंग्लैंड का वही हाल था जो आज पिछले साल, जो आज इंडिया में हो रहा है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया के साथ ऐसा हो रहा है, ये मीडिया में फेक न्यूज भी बहुत फैल रही है, ठीक है, इस बात का भी ध्यान रखें, पैनिक ही ना हो, न्यूज पे ज्यादा ध्यान ना दें इस बात पे, ज्यादा देखेंगे सोशल मीडिया को, ज्यादा नेगेटिव चीजें देखेंगे तो आपके मन पे बुरा असर पड़ेगा। तो मैंने तो बंद ही कर दिया आप देखना, मैं सिर्फ इलाज देखना शुरू कर देता हूँ, इलाज कहाँ कहाँ क्या हो रहा है, क्या क्या कर सकते हैं, जो ये तस्वीरें दिखा रहे हैं, वीडियोस दिखा रहे हैं, वो मन विचलित हो जाता है, बेचैन हो जाता है, परेशान हो जाता है उस चीज को सबको देख के, बड़ा मुश्किल होता है ये सब करना, तो उन सबको अवॉइड करना है उन चीजों को। तो जैसे मैंने कहा कि बच्चों पर असर आ रहा है, बच्चों पर असर आने के लिए हमें अपने ऊपर वर्क करना है, सिंपल सी चीज, और आपने बिल्कुल यही प्रश्न पूछा है, वर्क करने का सिंपल यही तरीके हैं। गिल्ट ना लाएं किसी भी चीज का, कोई भी एंटरटेनमेंट का साधन मिलता है उसको अपनाएं, और जो गिल्ट ज्यादा पैदा भी करते हैं कई लोग, अरे वो हो गया, तुम तो पिक्चर देख रहे हो, तुम तो छोले भटूरे खा रहे हो घर में बना के, तुम तो ये कर रहे हो, नहीं ऐसा नहीं होने देना, ठीक है। तो अगर आप हमारा देखें, अगर आप हमारा संस्कृति को भी देखें, जब हमारे किसी के घर में मृत्यु होती है, कोई अपना शरीर छोड़ के जाता, तो हम भोजन करते हैं, अच्छा भोजन बनाते हैं उसमें, ऐसा नहीं करते हैं अच्छा मजेदार भोजन करते हैं, क्यों करते हैं, क्योंकि हमें लाइफ को आगे बढ़ाना है। शिव जी, सॉरी मैं एक रिलीजियस कॉन्टेक्स्ट में जा रहा हूँ अभी थोड़ा सा, जस्ट समझने के लिए, बट प्लीज डू नॉट ऑफेंड, मेरा कोई रिलीजियस इसमें कोई रिलेशन नहीं है। लाइफ का जो है ना प्रिंसिपल, वो ये है कि संसार चलते रहना चाहिए, प्रलय आएगी जाएगी, पर संसार को चलना है, पॉजिटिवली चलना है। हमारी जो लाइफस्टाइल है ना, पिछले कई हंड्रेड्स ऑफ इयर्स में हम बहुत सेल्फिश हो गए हैं, हमारी लाइफस्टाइल ऐसी हो गई है कि हम सिर्फ अपना सोचते हैं, अपने बच्चों को सोचते हैं, और किसी का सोचते ही नहीं है। तो हमारी दुनिया इतनी छोटी हो गई है, तो हम उसमें से छोटी सी दुनिया में कुछ लॉस हो जाए तो हमें बहुत चुभता है, बहुत ज्यादा चुभता है इस चीज के बारे में। अगर हम सोचे कि हम एक दूसरे के बिना नहीं, एक दुकानदार ग्राहक के बिना क्या है, अगर ग्राहक ही नहीं दुकानदार का घर कैसे चलेगा, तो हमें ये समझना चाहिए कि हम सब एक दूसरे के लिए है, हर कोई एक दूसरे के लिए है। जब हम वाइडर सोचना शुरू कर देते तो हमारी सामाजिक कनेक्टिविटी बढ़ जाती है, जब हमारी सामाजिक कनेक्टिविटी बढ़ जाती है तो हम बड़े से बड़ा हार्मफुल इफेक्ट या हार्मफुल इवेंट कोई होती है तो उसको भी झेल लेते हैं। जैसे जापानीज ने कहा, जापानीज के पास जब हिरोशिमा नागासाकी में एटम बॉम्ब्स गिरे थे, करोड़ों लोग मरे थे उसमें, जनरेशंस उसके बाद परेशान होती रही, लेकिन जापानीज ने क्या किया, अपने आप को हिम्मत करके रखा, फिर अपने आप को लिफ्ट किया, टेक्नोलॉजिकल जायंट बन गया जापान इतना ज्यादा। तो मैं ये नहीं कह रहा कि हमें कंपेयर करना चाहिए किसी से, हमारी अपनी संस्कृति बहुत अच्छी है, हमें अपने ऊपर गर्व होना चाहिए, गौरव होना चाहिए,
लेकिन हमारी संस्कृति ये भी कहती है कि कहीं और अच्छा काम हो रहा है तो उसे अपनाना चाहिए। तो हमें तो ये इन चीजों से हमें अपने माइंड में रखनी चाहिए बातें, क्योंकि मैं आपको स्पेसिफिक नहीं बता रहा हूँ कि क्या करना चाहिए आपको बच्चे के लिए, ये सिर्फ एक एटीट्यूड को चेंज करने वाली बात है। तो उसमें रोज बैठ के बच्चों के साथ प्रेयर करें, बच्चों को समझाएं कि देखो मृत्यु जीवन है, यह होता है, ये रियलिटी ऑफ लाइफ है, ये हुई है। छुपाए ना ज्यादा बच्चों से, ज्यादा कोशिश ना करें स्ट्रॉन्ग बनने की। मैं आपको ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, हम ज्यादातर क्या करते हैं बच्चों के सामने एक्सेसिवली स्ट्रॉन्ग बनने की कोशिश करते हैं, हमारे बिहेवियर में वो स्ट्रेंथ आती नहीं है वो तो हम पता है क्योंकि हम परेशान है अंदर से बहुत ज्यादा। तो बच्चों को लेकिन डराए भी ना, ये क्या हो गया है ऐसे भी नहीं करना, लेकिन बच्चों को रियलिटी से कनेक्टेड रखें। इससे क्या होगा, उनकी क्षमता है जो आगे जाके जब वो लाइफ में लॉसेस देखेंगे, सिर्फ लॉस इंसानों का नहीं होता, लॉस जॉब का भी होता है, लॉस और लॉसेस बहुत तरीके के होते हैं लाइफ में। जॉब का लॉस हो गया, घर का लॉस हो गया, पैसे का लॉस हो गया, उसमें हम सब घूमे चले जाते हैं। तो हमें ये सोचा होता है कि लॉसेस होते हैं, वो पार्ट ऑफ पार्सल ऑफ लाइफ है, पर उस लॉस से हम क्या सीखें, किस तरह से अपना आपको रिकलेक्ट करें और लाइफ को आगे बढ़ाएं। तो ये जो एटीट्यूड डेवलप करना है उसके लिए जो हेल्प करती हैं चीजें वो यही करती हैं, टीवी देखना, फिल्में देखना, कॉमेडी फिल्में देखना, जोक सुनना एट दिस मोमेंट इवन इफ द टाइम इज बैड, लेकिन 15 मिनट आधा घंटा डिपेंडिंग अपॉन सबका सारे परिवार को बैठ के पूजा करना, उस व्यक्ति को याद करना जो आप यूज कर रहे हैं, उसके अच्छाइयां सीखना, उससे सीखना, ये जो है ना ये प्रोसेस को आसान बना देती है इसमें करने के लिए। यह समय दुख है, हमने एक अपने अच्छे साथी को खो दिया, एक अच्छे परिवार के मेंबर को खो दिया जिससे हमें बहुत प्रेम था, बहुत अटैचमेंट थी। तो जो हम दुखी होते हैं ज्यादातर वो जो जिसको जाना था वो तो चला गया। अगर आप सोचें इस चीज को, अब हम उसके लिए दुखी हो रहे हैं जो चला गया, वो तो चला गया, हम क्यों दुखी हो रहे इतना ज्यादा उसके लिए, क्योंकि हम इनसिक्योर हैं, हम इनसिक्योर हैं इसलिए हम ज्यादा दुखी होते हैं किसी के जाने से। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि हम सेल्फिश ना हो ऐसे मौके पे ज्यादा। सेलिब्रेशन ऑफ लाइफ इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसीलिए जरूरी ये है कि अब जो हमारे आसपास लोग जिंदा हैं, मेक श्योर कि हम एक दूसरे का ख्याल रखें। जाने के बाद तो हर कोई अच्छा हो जाता है, रहते हुए हम कितना अच्छा सोचते हैं लोगों को वो अलग बात हो जाती है। मैं बहुत ही आपसे ब्लंट और प्रैक्टिकल बातें कर रहा हूँ लाइफ की, ये वाली जो कि बहुत हेल्प करती है हमें जीवन अच्छा बिताने में। हर इंसान भगवान का रूप हो जाता जाने के बाद, और जब जी रहा होता है तो नाक में दम कर रखा होता है उसने। सॉरी मैं आपको बहुत अगेन मैं आपसे हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि मैं ये बोल रहा हूँ ये सारी बातें, बट ये हमें ये सारी जो हमारी सोच है ना, हमारी समझ है जो, ये इससे हम बड़ी बड़ी विपदाओं का सामना करने की क्षमता बढ़ जाती है जब हम ऐसे सोचते हैं इस चीज का। बाकी हमें जितना भी हो सके, जितना भी रिलैक्सेशन का मौका मिले विदाउट एनी करें, और प्रमोट भी करें करने के, ये बहुत जरूरी है। लेकिन अवॉइड ना करें, जो दुख है उसको भी पूरा झेलें, दुख को साइड ना करें, उसको किनारे ना करें। दुखी हैं तो दुखी होएं, रोने का मन कर रहा है खूब रोएं, जैसा भी मन कर रहा है रोएं, बच्चों के साथ बैठ के रोएं, बच्चों को भी नहीं फर्क पड़ेगा। लेकिन बच्चों को हाथ के हाथ ये भी सिखाएं कि देखो ये लाइफ में खुशी और गम साथ साथ हमेशा चलता है, ये लाइफ का नियम है। सुबह के बाद रात आएगी, रात के बाद सुबह आएगी, ये तो होगा ही हर चीज के बाद। तो जितने भी महान लेखक हैं, महान थिंकर्स हैं, सबने ये बोला कि ये वक्त भी गुजर जाएगा, है ना। वो पॉजिटिव के साथ भी होता है, नेगेटिव के साथ भी होता है। तो अगर हम बच्चों को उस इससे दूर ना रखें, रियलिटी ऑफ लाइफ से, इनको उनको करने दें, लेकिन एट द सेम टाइम मेक श्योर कि उनके अंदर पॉजिटिव भी साथ में आती रहे, एंटरटेनमेंट भी आता रहे, कि ये लाइफ का हिस्सा है, हमें करना है। गम को बहुत ज्यादा छुपाने से भी मन में बहुत प्रेशर आता है। तो जब हम एक दूसरे को भी सपोर्ट करें तो आप एक्सप्रेस करें कि मैं भी बहुत दुखी हूँ, तुम भी दुखी हो, पर क्या करूं, मुझे काम भी तो करना है ना, बच्चों को खाना भी तो खिलाना है ना, तो आई हैव टू डू इट, ये करना है। लेकिन दुखी होके नहीं, खुश होके, मतलब परेशान होके नहीं करना, ये एक्सेप्ट करके करना है। तो जब हम जागरूकता की बात, तो जागरूकता सारी सी बात की है, काम वही हो रहा है, सब कुछ वैसे हो रहा है, लेकिन जागरूक ऊपर हो रहा है कि ये कठिन परिस्थिति है, हमें इसका सामना करना है, हिम्मत से करना है, जितने लोग हैं हमारे साथ उनका ध्यान रखना है। थोड़ा फिलोसफिकल हो रहा हूं मैं आज, नो डाउट अबाउट इट, लेकिन ये फिलोसफी ऑफ लाइफ ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है जो कि हमें सारी मुसीबतों से बचा लेती है, बीमारियों से भी बचा लेती है, बीमारी होने से बचा लेती है, एंग्जायटी होने से बचा लेती है। एंग्जायटी मैनेज करने के तरीके हम सबको पता है ना, योगा करें, एक्सरसाइज करें,
पौष्टिक भोजन खाएं, नियमित सोएं, अध्यात्म करें, मेडिटेशन करें, है ना? Have I responded to you or have I? Yes, sir. Absolutely, yes, Dr. Gupta. And you've answered the next question, the last question I wanted to take also. By Atul Yaduvanshi from Facebook, how to deal with anxiety. So you've told the point, how to deal with it. So that was the last question. If you want to add something to it, you can add. Right. Thank you. Thank you, Vinita ji. So in a nutshell, I would say कि हमें बायोसाइकोसोशल स्पिरिचुअल मॉडल से अपनी एंग्जाइटीज को डील करना चाहिए. बायोलॉजिकल मॉडल क्या है? रूटीन्स. रूटीन्स आर वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज ब्रेन को, बॉडी को रेस्ट चाहिए रिचार्ज करने के लिए अपने आप को, ताकि वो ठीक से फंक्शन कर सके. रात को ठीक से नहीं सोएंगे तो मेरा माइंड वैसे ही मडल्ड रहेगा, मुझे आधी बातें समझ में आएंगी आधी नहीं आएंगी, मेरा माइंड पजल्ड रहेगा, कंफ्यूज रहेगा, मैं डिसीजन नहीं ले पाऊंगा, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स मेरी कम हो जाएंगी. भोजन नहीं खाऊंगा तो मेरी बॉडी में न्यूट्रिशन नहीं रहेगा, ताकत नहीं रहेगी, तो एक्टिव नहीं रहूंगा, बेड पे लेटा रहूंगा तो मेरी बॉडी वीक होती चली जाएगी. तो हमें बायोलॉजिकली मतलब अपनी बॉडी का अपना पूरा ख्याल रखना है, दैट इज नंबर वन. सोशली वी हैव टू कनेक्ट विद पीपल सोशली थ्रू सोशल मीडिया. नाउ वी हैव टू एक्सेप्ट दैट अभी कुछ समय के लिए हम इन पर्सन एक दूसरे से नहीं मिल सकते हैं, और ये बहुत बड़ी समस्या है, बट स्थिति ऐसी है, हमें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए. जिंदगी की बातें लाइफ इज अ सेलिब्रेशन. विपरीत परिस्थिति में भी उस रहता है तो उसमें साफ मनोबल आए. अपना काम से मैं मेरा जिस बच्चे को पढ़ाई करनी है तो वो पढ़ाई करे, बच्चे को घर की सफाई करनी है तो वो सफाई करे पढ़ाई करने के बाद, मम्मी को अपने ऑफिस का काम करना है तो ऑफिस का काम करें, शाम को खाना बनाना है तो खाना बनाए, पापा को अगर ऑफिस का काम करना है घर से बैठ कर ऑफिस का काम करें, मम्मी की हेल्प करके खाना बनाए, घर साफ करें, जो आपकी अपनी रूटीन ऑक्यूपेशनल एक्टिविटीज है, बच्चों को बैठ के पढ़ाना है, कुछ भी जो भी काम करना है, मैं किसी के साथ या कनेक्ट होना है, ये भी एक है कि लोग मुझे, आई हैव टू मेक श्योर कि 6 बजे में अपने इंजनों से बात करनी है. कंटिन्यूअसली मॉर्निंग ना करें, डिफाइन कर लें चीजों को, उससे बहुत आसान हो जाता है चीज, तो वो सोशल लेवल पे कनेक्ट करें, ऑक्यूपेशनल लेवल पे कनेक्ट करें. चौथा जो है थोड़ी मेडिटेशन, आत्मचिंतन, कि हम कैसे इससे बाहर निकल सकते हैं, कैसे अपने अंदर डेवलप करें कि हम इसको झेल सकें, अपने अंदर जनरेट कर सकें, डिटैच कर सकें अपने जाने वाले लोगों से. हमेशा हमारी मेमोरीज में एज रहेंगे, हमारी मेमोरी में हमेशा रहेंगे, लेकिन कोशिश करें जो हमारे और प्रियजन हमारे साथ हैं हम उनका पूरा ख्याल रख पा रहे हैं, एक दूसरे का. सिर्फ ये मेरी दायित्व नहीं, हर एक का दायित्व है, लेकिन मुझे पहले अपना दायित्व पूरा करना है, इसलिए मैं अपने बारे में बोल रहा हूँ. तो हर एक को ये होना चाहिए एक दूसरे के साथ रहने के लिए. तो इन अ नटशेल, बायोसाइकोसोशल स्पिरिचुअल मॉडल ऑफ हेल्थ कैन शुड बी अप्लाइड. और जो 4 एरियाज मैंने बताए थे उनको रिवाइंड कर देता हूँ. Emotional distress, emotional dysregulation, mindfulness और interpersonal effectiveness. इन चारों चीजों पे ध्यान दें अपने बारे में, वो सोचने से आएगा, रिफ्लेक्शन से आएगा, ये सारी चीजें हम कहाँ हम अच्छा कर रहे हैं, कहाँ हमें और बेहतर करने की जरूरत है. इस पर फोकस करेंगे तो ये बहुत विपरीत काल जो हमारे सामने है इसको हम फाइट कर सकेंगे. ये समय है डूबतों को सहारा देने का, ये समय नहीं है डूबतों को तैरना सिखाने, ये बात का ध्यान रखें. तो इस समय समस्या बहुत गहन है, एक दूसरे को कीचड़ ना उछालें किसी के ऊपर भी, कोई भी किसी भी लेवल पे, किसी तरह से बस ये सोचें कि हम एक दूसरे को सपोर्ट करें, जिसकी जितनी मदद जिस शेप और फॉर्म में हो सकती है करें, बाद में एनालिसिस करेंगे कि कहां गड़बड़ हुई थी, कहां क्या हुआ था, हमें कैसे करना चाहिए था. तो मैं सिर्फ इतने ही शब्दों से ये कहना चाहूंगा, और आई वुड लाइक टू, मैं तहे दिल से थैंक्स करता हूँ डॉक्टर झा का, डॉक्टर विनीता का, जिन्होंने बड़ा इनिशिएटिव लिया, इतना बड़ा मेहनत किया कि हम ये इस विपरीत काल में कनेक्ट कर सके, जुड़ सके, समझ सके, क्योंकि हम सब पहरेदार हैं, पहरेदार भी हैं और हम लोग सिपाही भी हैं. जो आज हम सीख के जा रहे हैं हमें वो 10 लोगों को और सिखाना है, 10 लोगों को और उसकी हिम्मत देनी है, पहले अपने अंदर हिम्मत बढ़ानी है फिर दूसरों को.
देनी है, सबको देनी है। तो ये एक प्रोसेस है जो आगे बढ़ता रहेगा, और मैं आप सबका धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने कि अपना टाइम निकाल के, वक्त निकाल के आज हमारे साथ अटेंड किया, मुझको झेला और सोचा और मैं भगवान से यही प्रार्थना करता हूँ, और अपने सारे जितने में मेरे टीचर्स हैं, गुरुजी हैं, जिन सबसे मेरे को हेल्प किया शेप करने के लिए, उन सबका मैं धन्यवाद देता हूँ। और प्रभु से यही कामना करता हूँ कि हम सब लोग ऐसा काम करें जिससे कि हम इस महामारी को बेहतर तरीके से झेल लें। ये जाएगी। हम अगर संयम से जो हमें करना चाहिए वो करते रहें, सारे नियमों का पालन करते रहें, तो ये समस्या जल्दी जाएगी। इसी तरह आप सबको धन्यवाद देता हूँ। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू डॉक्टर गुप्ता फॉर दिस वंडरफुल सेशन, एंड आई एम श्योर दैट इट वुड रियली हेल्प अस इन टैकलिंग द मेंटल एगनी एंड डिस्ट्रेस दैट वी आर फेसिंग, एंड ऑल द पार्टिसिपेंट्स आई एम श्योर हैव रियली बेनिफिटेड फ्रॉम योर लेक्चर and the questions, the way the questions you have handled. And you rightly said that we cannot control the surroundings, but we can control ourselves. And the pandemic, the nature has given, can be hard at times. It has shown us that it's not always giving. It can be hard at times, and we cannot take it for granted. And you rightly said that we have to work on emotional distress, regulation, emotional dysregulation, interpersonal effectiveness, and mindfulness, which is very, very important during this time. And last but not the least, spirituality, it is beyond science, and it will really help us to overcome the situation we are in, because sometimes the situation becomes so helpless, we feel so helpless. So emotional, this spiritual help, the spirituality will really help us to overcome this pandemic situation. Thank you once again, Dr. Gupta. And I would like to thank the principal of our college, Professor Gyantosh Kumar Jha, for his positive guidance always. We were all feeling so low. And since we have started these webinar series, we have really come together, we have rejuvenated. So I really want to thank him for this endeavor. It was all his brainchild. And I would also like to thank my entire team, which really supported me in organizing the technical support, Mr. Ravinder Pant, Ms. Anupriya Arora, Ms. Baljeet Kaur, and Dr. Amit Vishwakarma, Abed Hussain. All these members, they really helped in organizing this webinar. And last but not the least, the participants the positive response that we get from the participants really keeps us going. So thanks a lot. Sir, if you want to add something, or should I end? Vinita, it's fine. Thank you so okay. much. Achha, Dr. Gupta wants to say something. No, thank you very much. Thank you very much for organizing this wonderful. Thank you so much, Dr. Gupta. Thank you. Thank you, sir.